الله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المكين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آئیے ہمارا آپ نہایت خلوص و محبت کے ساتھ ساری کائنات کے مرکز عقیدت روح شدہ جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مقدس بارگاہ میں درود پاک کا تحفہ پیش کرنے والے ہیں باواز بلند اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی الا نبی ولا مولانا محمد المعلم جود و کرم و علی بار وسلم صلی اللہ علیہ الصلات و السلام دائم علی کے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کافی دیر سے آپ حضرات ان نائبین انبیاء سے نعت و منقبت واعظ و نصیحت سماعت کر رہے ہیں. آج مدرسے دستاربندی کے موقع پر محفل پاک کا انعقاد ہے. مولا ہم تمامی کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے نوکروں میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اتائر الہوتی اس رزق سے موت اچھی اتائر الہوتی اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی رزق خدا کھایا کیا فرمان حق تعالی کیا شکر کرم کرتے سزا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں دل لہو میں کونا تجھے شب صبح تک سونا تجھے شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں مجرم کو نہ شرماؤ احباب کفن ڈھک دو مجرم کو نہ شرماؤ احباب کفن ڈھک دو منہ دیکھ کے کیا ہوگا پردے میں بھلائی ہے منہ دیکھ کے کیا ہوگا پردے میں بھلائی ہے. حضرات پروردگار عالم جل مجدہ الکریم کا لاکھ لاکھ شکر و احسان کہ اس نے ہم تمامی کو اپنے پیارے محبوب کی مقدس امت میں پیدا فرمایا. رب کی منشا یہی ہے اس کی مرضی یہی ہے کہ دل کا سودا کر لیا جائے حبیب کردگار سے دل دے دیا جائے مصطفیٰ دار رحمت کو اس سودے میں کبھی خسارہ نہیں ہوتا. اگر تم نے ابھی تک کسی کو دل دیا ہے کسی ایسے سے دل کا سودا کیا ہے جو وفا نہ کر سکے تو میں کہوں گا اس سے دل کا رشتہ توڑ دو اور ایسے سے دل کا رشتہ جوڑو جو یہاں بھی وفا کرے قبر میں بھی وفا کرے حشر میں بھی وفا کرے اور انگلیاں پکڑ کر جنت الفردوس کا راستہ دکھا دے. آج ہمیں پتہ لگانا ہے کہ ہم نے دل کا سودا کس سے کیا ہم نے دل کس کو دیا. اگر دل کسی باوفا دلدار کو دیا ہے تو اس کا اجر مل کے رہے گا اور اگر دل کسی بے وفا غدار کو دیا ہے تو اس کا نقصان بھی مل کے رہے گا. پروردگار عالم کی منشا یہی ہے کہ دل کا سودا میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے کر لو. اگر تم ان کے ہو گئے وہ تمہارے ہو گئے تو کائنات تمہاری ہو جائے گی. اور دل جس کو دیا جاتا ہے پھر رات میں گھڑیاں نہیں دیکھی جاتی. جس سے دل کا سودا ہوتا ہے پھر پاؤں پہ پڑنے والے آبلوں کو نہیں دیکھا جاتا. چھالے پھٹ کر کے پانی بہ کر کے
सुर्खी अख्तियार कर लेते हैं, लेकिन इश्क बोलता है गले चल, होगा किसी गली में मेला लगा हुआ। जिसने किसी दुनियादार को दिल दिया या दुनिया के दिल को निछावर किया, अगर के बर्बर उनके हुकूमत के तंतने रहे, दौलतों की गड्डियों पर राज करते रहे, बैठक पूरी दुनिया पर हुकूमत का सिक्का चलाते रहे, लेकिन आज हवाओं के कब्रों पे खाक उड़ा रही है, आज उनकी कब्रों का निशान नहीं मिलता, यार की कब्र में चरागा करने के लिए कोई तैयार नहीं, चंद खोल डालने के लिए कोई तैयार नहीं, 70-70 वोटों पर जिनके खजानों की चाबियां लगा करती थी, आज उनकी कब्रों का निशान नहीं मिलता, जिनके खजानों में इतनी दौलतें मौजूद थी कि उन्हें खुद नहीं मालूम था, आज उनकी कब्रों का निशान नहीं मिलता। हरी और रेशम के लिबास को अपनाने वालों ने जिस तरह ऐसे कर्म की जिंदगी गुजारी, आज कहीं कहीं किताबों में दास्तानें तो नजर आती है, लेकिन उनकी कब्रों का निशान नहीं मिलता। लेकिन जिसने दिल का सौदा कर लिया मुस्तफा जाने रहमत से, गरीब नवाज का गुंबद आज भी चमक रहा है, मेरे साजा का गुंबद आज भी चमक रहा है, क्योंकि उन्होंने दिल किसी दुनियादार को नहीं बल्कि अपने मुख्तार को दिया था, नायबे परवरदिगार को अपने दिल का सौदा किया था, नायबे परवरदिगार से अपने दिल का सौदा किया था गरीब नवाज से, तो आज की दुनिया उनकी तुर्बतें दूर पर हाजिरी दे करके जमीन अकीदत को खत्म करती है, और भगवान हार यही कहती है, पुराने अपनी बर्बादी को अफसाने कहा जाते, तेरा दर रोल कर खाजा ये दीवाने कहा जाते, हमेशा दीन तो हमने इसी चौकट से पाई है, हम अपने दामन उम्मीद फैलाने कहा जाते, जमीनों पर निशा होता था मेरे कारखाने का, गोलामाने मोई महसर में पहचाने कहा जाते, तो दिल ऐसे को दो जो वफा कर सके, दिल कभी दुनिया को न देना, मेरे आका ने इशारा फरमाया दुनिया की सकुन वफा लिया खिला, दुनिया मुर्दार है, इस मुर्दार से दिल का सौदा न करना, आज तक इसने किसी के साथ वफा न किया, आज तक इसने किसी के साथ वफा का बर्ताव न किया, बल्कि हमेशा बेवफाई ही किया, अपने जाल में फंसा करके न जाने कितनों को बर्बाद करके रख दिया, और न खुदा ही मिला, न मिसाले सनम, न इधर के रहे न उधर के रहे, लेकिन याद रखो जिन्होंने दिल का सौदा किया मुस्तफा जाने रहमत से, आज भी उनकी दास्तान आबे सर से लिखी जाती है, और सुबह कयामत तक ही नहीं बल्कि कयामत के मैदान में भी उनका चर्चा होता रहेगा। हम और आप जिस जलसे में हाजिर है, ये जलसा उस मदरसे की मेहनतों मशक्कत का नतीजा है, जिसमें सालों साल काल अल्लाह और काल रसूल की सदाएं गूंजती हैं, और कुराने मजीद की जमजमा खानियों में तलबाए कराम रूहानी सुकून महसूस करते हैं, और कुरान का नगमा छेड़ा जाता है। मेरे मुस्तफा करीम ने इरशाद फरमाया, मन हसद القرآن و عمل بما فيه قل بسواعده تاج يوم القيامة ضوءه كضوء الشمس، जिसने कुरान को याद कर लिया और उस पर अमल पैरा होकर जिंदगी गुजारी, कल कयामत के मैदान में उसके माँ बाप के सर पर एक ऐसा ताज रखा जाएगा जिसकी रोशनी सूरज चांद की रोशनी से कहीं ज्यादा होगी, उसके सर पर ताज जगह सजाया जाएगा। आप मदरसों की चार दीवारियों में पढ़ने वालों को बेवकूफ न समझो, आज तो हम मुस्तफा जाने रहमत की सीरत और किरदार से दूर हो गए, क्योंकि हमने दिल किसी और को दे दिया, हमने दिल किसी और को दे दिया, दिल का सौदा किसी और से कर लिया। आज हमारा उठना बैठना चलना फिरना यहूद और नसारा के तहजीबों के मौसम के मुताबिक हो गया, आज घर में उन्हीं के कल्चर को हमने नाफिज कर दिया, हम मोहम्मद अरबी के कल्चर और उनके
जिंदगी के नमूनों को हमने फरामोश कर दिया। आज हमारे बच्चे भी खड़े होकर के पेशाब करते हैं, लेकिन माँ बाप को मना करने की भी जुरात नहीं होती है। रातों रात जवान लड़की किसी से मोबाइल पे बातें करती है, लेकिन माँ बाप को पूछने की फुर्सत नहीं होती है। बच्चा आवारा गलतियां करता है, लेकिन माँ बाप को इसकी खबर नहीं होती है। हम देखना नहीं चाहते, अगर देखोगे तो बहुत कुछ दिखाई पड़ेगा। यही गली में, इन्हीं गलियों में तुम्हें बहुत कुछ नजर आएगा, लेकिन अगर आप बंद कर लोगे तो तुमसे परिचय होगी, क्योंकि कौम मुस्लिम को आंख खोल करके जिंदगी गुजारने का हुक्म दिया गया है, आंखें बंद करके जीने का हुक्म नहीं दिया गया है। इस दुनिया में तुम आए हो सिर्फ अपने लिए जीना मरना नहीं है, बल्कि पूरी कौम के लिए तुम्हारा जीना मरना होना चाहिए। अगर खुद मस्जिद के नमाजी बन गए, काबा के हाजी बन गए, खाने काबा का 70 मरतबा नहीं, तुमने 70,000 मरतबा सवाब डाला, लेकिन तेरे पड़ोस में अगर कोई भूखा सो गया तो तेरी इबादत तेरे मुंह पर मार की जाएगी। तुम्हें दर्दे दिल, इंसानियत के दर्दे दिल के वास्ते तुम्हें इस दुनिया में रखा गया है। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, अपने सालन से खुशबू से अपने पड़ोसी को परेशान न करो, अगर हो सके तो कुछ पानी बढ़ा करके चंद प्याला उसके घर में भेज दो, नहीं तो गरीब के बच्चे अगर जिद कर बैठे तो वो कहां से इंतजाम करेगा। दोपहर को सुला देती है वो बच्चों को इस डर से, गली में फिर चलोने देखने वाला ना आ जाए। आज हमने ख्याल नहीं किया, हमारे घर में अगर घी का चला चला तो कौन सी बड़ी बात है, हमने कोई कमाल नहीं किया। आज हमने 50,000 की आतिशबाजी में आग लगा दी, कोई कमाल नहीं किया। गली के दूसरे कोने पर किसी गरीब की बेटी बूढ़ी हो रही, जिसका हाथ पीला नहीं हो रहा, तूने अपने घर के आंगन में घी के चराग रोशन किए और 50,000 की आतिशबाजी में आग लगा दी कि सुबह को चौकों पर और होटलों पर तस्करा होगा कि खान साहब ने तो कमाल कर दिया अपने बेटे की शादी में, सिद्दीकी साहब ने कमाल कर दिया अपने बेटे की शादी में, और फिर उसके बाद जो लड़की की शादी होती है तो दहेज सजाया जाता है, मोटरसाइकिल अलग खड़ी की जाती है, उसके बाद अलमारी अलग है, बेड अलग है, बर्तन के अंबार अलग लगे हुए हैं, सैकड़ों जोड़ी कपड़े डोरियों पर अलग लटक रहे हैं, दहेज का अंबार लगा हुआ ताकि कौम आए और आ करके देखे और देख करके तारीफ करे और मेरा सीना फख्र से चौड़ा हो जाए, लोग कहें कि वाकई शेख साहब ने कमाल कर दिया, अपनी बिटिया को बहुत ज्यादा दहेज दे दिया। लेकिन क्या हमने ये महसूस किया अपने कलेजे पर हाथ रख करके कि उन्हें दहेज देखने वालों में किसी बेवा यतीम की बेटी भी आई होगी जो दहेज का अंबार देख करके जिसका कलेजा फट जाएगा और वो ये सोच करके अपने आप को जिंदा मारने पर मजबूर कर देगी कि मेरा बाप तो इतना अमीर नहीं है, इतना दहेज नहीं इकट्ठा कर सकता, फिर मेरी बारात लेकर कौन आएगा। एक बूढ़ा बाप लेबर अड्डे पर बैठ करके ओवरटाइम करता है, लोगों से कहता है कि मुझे 10 रुपया लोगों से कम देना, लेकिन काम पर लेकर चलो, लेकिन उसके बुढ़ापे की वजह से कोई काम पर नहीं ले जाता। शाम को जब वो खाली हाथ घर वापस होता है तो कदम ऐसे बोझल होते हैं गोया पुल सिरात पर चल रहा हूं, और जब घर में पहुंचता है तो जवाब मुश्किल होता है। घर में बीवी इंतजार कर रही है कि मेरा शौहर कमा के लाएगा तो साथ में खाने का इंतजार किया जाएगा, लेकिन जब वो भीगी सलखों के साथ खाली हाथ घर वापस आता है तो घर वालों के सामने निगाहें नहीं मिला सकता, अपने सर को ऊंचा नहीं कर सकता, दहेज का सामान अपने हाथों से बुन करके तैयार करने वाली बेटी भी हसरत भरी निगाहों से अपने बाप के वजूद को देखती है, आंखें भर आती है। हमने कभी महसूस किया इंसानियत के दर्द को? मेरे आका ने इरशाद फरमाया, किसी यतीम बच्चे के सामने अपने बच्चों से प्यार ना करना, किसी बेवा के सामने अपनी बीवी के हुस्न का तस्करा ना करना, अपनी बीवी से प्यार ना करना, अपनी बीवी से कभी किसी बेवा औरत के सामने प्यार ना करना। आकाए कायनात तशरीफ फरमा है, सहाबा का मजमा है, एक साहब खड़े हुए अर्ज की, या रसूल अल्लाह मेरा बेटा गुम हो गया, दुआ फरमाते सरकार वो मिल जाए। मेरे आका भी दुआ फरमाते कि एक सहाबी और बगल से खड़े हो गए, अर्ज की या रसूल अल्लाह मैंने इसके बच्चे को फलादार के करीब खेलते देखा है, अब तो दुआ की जरूरत न थी। और उन्होंने जैसे ही सुना
बड़ी तेजी के साथ पलटे कि भाग करके जाऊं और बेटे से मुलाकात कर लूं। मेरे आका ने इंसाफ फरमाया, इसे रोको। रोका गया, सरकार के पास दोबारा हाजिरी कराई गई। मेरे आका ने इंसाफ फरमाया, मियां बड़ी जल्दी है। कहा, या रसूल अल्लाह, कई दिन से अपने बेटे से बिछड़ा हूं। एक बाप की तमन्ना यह होती है कि उसका लाल उसकी निगाहों के सामने रहे। मैं इसलिए तेजी के साथ जा रहा हूं कि अपने लगते जिगर को अपने कलेजे से लगा लूं और उसकी दुखियारी बाप घर में उसका रो रो कर बुला हाल है, जाकर के उसको भी खुशखबरी सुनाऊं। मेरे आका ने इशारा फरमाया कि जाओ, तुम्हें रोकता भी नहीं, रोकने के लिए बुलाया भी नहीं, लेकिन जब जाना और बाप के करीब तुम्हारा बच्चा खेलता मिल जाए तो अपने बेटे को बेटा कहकर न पुकारना, अपने बेटे को बेटा कहकर न पुकारना। अर्ज की सरकार, मेरा बेटा है, अगर बेटा कह के पुकारो तो हर्ज क्या है। इरशाद फरमाया, जो उसका नाम रखा है उसी नाम से पुकारना, अपने बेटे को बेटा कहकर न पुकारना, क्योंकि कई दिन के बिछड़े हो, तुम्हारे लहजे में बड़ा की मिठास होगी, तुम बड़े झुके हुए अंदाज में अपने बेटे को बेटा कहकर पुकारोगे। हो सकता है उसी बच्चों में कोई यतीम बच्चा भी खेल रहा हो जिसके बाप का काया उसके सर से उठ गया हो, और जब तुम अपने बेटे को बेटा कहकर पुकारोगे तो उसके कलेजे में उसका दिल फट जाएगा कि आज मेरा बाप भी अगर जिंदा होता तो मुझे भी बेटा कहकर पुकारने के लिए आता और मेरी जो उंगलियां पकड़ करके मुझे घर लेकर जाता। इसलिए यतीम का दिल रुक जाएगा, इसलिए यतीम के सामने अपने बेटे को बेटा कहकर न पुकारना। आज तुम्हें सिर्फ 2.5 मीटर की चादर अंधेरे में सहारे के लिए नहीं रखा गया है, सिर्फ तुम्हें मखदूम सिमला की बारगाह में हाजिरी के लिए नहीं रखा गया है, सिर्फ तुम्हें मस्जिद में जुमा के दिन नहा करके अच्छी सब पर बैठने के लिए नहीं रखा गया है, बल्कि तुम्हें समझना होगा कि इस्लाम किस मजहब का नाम है, इस्लाम कितना दर्द देता है और सोसाइटी में जिंदगी गुजारने का कैसा सलीका अदा करता है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपने दौलत की नुमाइश न करना, अपने दौलत की नुमाइश न करना। अगर हो सके तो रात की तारीकी में किसी गरीब बेवा के घर पहुंच करके चुपके से कुछ माल उसके घर में डाल दे, ताकि उसकी जवां बेटी की शादी भी आसानी से हो जाए। अपने दौलत की नुमाइश न करना। परवरदिगार आलम ने दौलत से नवाजा है, बड़ी बड़ी बिल्डिंगों में आराम करने वालों, महंगी महंगी कारों में चलने वालों, तुम्हें जमीन पे पैदल चलते हुए मजदूरों को भी देखना होगा, नहीं तो याद रखो कल बरोजे कयामत तेरे आका ने इरशाद फरमाया, पूछा जाएगा कि ये माल कहां से कमाया, और अगर कमाया तो इस माल को खर्च कहां किया, और जब तक कि बंदा जवाब न दे ले जाएगा उस वक्त मौला अपने सामने से उसे हटने न देगा, जब तक कि ये जवाब न पूछ लेगा उससे जवाब न ले लेगा कि तूने इस दौलत को हासिल कहां से किया। क्या तूने किसी गरीब जो है गरीब की जमीन को हड़प करके तो दौलत नहीं हासिल किया, किसी के यहाँ घर डाकर घर में डाका डाल करके तो नहीं हासिल किया, किसी से बेईमानी और रिश्वत लेकर के इस दौलत को अच्छा तो नहीं किया, पूछा जाएगा इस दौलत को लाए कहां से, और अगर कमाए तो फिर खर्च कहां किया, कहीं अलल्लो तलल्लो में तो नहीं खर्च कर दिया, कहीं स्टैंडिंग खाने का इंतजाम करके 50-50 किलो मुर्गा फराई और मछली फराई जमीन पर ऐसे ही पड़ा लोगों के पैरों तले रोक रहा था, क्या इस तरह तुमने दौलत को तो हराम कार्यों में बर्बाद नहीं कर दिया। लोग जानवरों करके खाने पर भिड़ते हैं और उसके बाद ऐसे होगा जैसे जानवर की जोड़ी ढीली कर दी गई हो कि खेत में जो मर्जी चाहो चल लो, और ऐसे ही जूता पहन करके नंगे सर बगैर हाथ धोए प्लेट लेकर के जानवरों की तरह चलते हुए खाते नजर आते हैं। मुसलमानों, जब से दिल का सौदा तुमने दुनिया से कर लिया तुम्हारी रुसवाइयां तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ रही। मेरे मौला इस कौम के खोए हुए वकार को वापस फरमा दे। आमीन। मेरे मौला हम तमाम को सच्ची नौकरी मुस्तफा जाने रहमत के करने की तौफीक अता फरमा, हमें कुरान की नौकरी करने की तौफीक अता फरमा। कभी दिल का सौदा किया था हजरत हंजला ने मुस्तफा जाने रहमत से, क्या बात है, बेशक सुभानअल्लाह। बीबी का हंसी मुखड़ा भी हंजला के पाँव की बेड़ियां न बन सका,
حضرت حنظلہ کے پاؤں کی زنجیریں نہ بن سکا. شادی کی پہلی رات ہے, نئی نویلی دلہن نے گھر میں آج ہی قدم رکھا ہے. ہر ایک کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ اب تک جیسے زندگی گزری گزر گئی, لیکن اب شادی ہو گئی, اب گاڑی کے دونوں پہیے مکمل ہو گئے, اب آگے ایک نئی دنیا بسائیں گے. آگے اگر گھر میں کچھ کمی ہے تو تعمیر کر لیں گے. کل کو میرے آنگن میں بچوں کی کلکاریاں گونجیں گی. ایک نئے خواب کو, ایک نئے سپنے کو بننے کی کوشش کرتا ہے کہ اب تک تھکا مادہ گھر آتا تھا کوئی پوچھنے والا نہ تھا, لیکن اب تھکا مادہ گھر آؤ گا تو کم سے کم ٹھنڈا ایک گلاس پانی بیوی کے ہاتھوں مل جائے گا, دھلے دھلائے استری کیے ہوئے کپڑے مل جائیں گے. اگر زیادہ تھکا رہو گا تو سر میں تیل اور ہاتھ پیر کی مالش بھی بیوی کر دے گی, کیونکہ بیوی شوہر کے دلی سکون کے پہنچانے کا نام ہے. اگر میاں بیوی خوشی کے ساتھ ایک بستر پہ رات گزار دے تو فرشتے ان کے بخشش کی دعا کیا کرتے ہیں, ان کے گھروں کی زیارت پر فرشتے آیا کرتے ہیں. اور جو میاں بیوی اس حال میں بستر پہ گزارے تھے دونوں کو پورے رات بھر بیٹھے رہے, ایک دوسرے سے گفتگو نہ ہوئی, ناراضگی رہی, تو فرشتے رات بھر ان سے لعنت بھیجتے رہتے ہیں. فرشتے لعنت بھر میاں بیوی کو لعنت بھیجتے رہے. اور یاد رکھو جس پر فرشتے لعنت بھیجے پھر کیا اس کی زندگی صحیح رہ سکتی ہے؟ کیا اس کی زندگی میں خوشحالی آ سکتی ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے ایک نئے خواب کی تعمیر ہوتی ہے, ایک نئے خواب کو بننے کی کوشش کی جاتی ہے شادی ہونے کے بعد. کہ آج آپ ادھر دیکھو, آج جس کرسی پہ میں بیٹھا ہوں یہ رب کا کرم ہے, اس کے دین کی نوکری کا یہ صلہ ملا ہے. کلیجے میں مصطفیٰ جان رحمت کے علم کا نور بتا لو تمہیں بھی عزتیں مل جائے گی. کائنات میں کل بھی کہو اسی علم سے باعث تھی اور آج بھی ہے, قیامت تک رہے گی. جن طلبہ نے کوشش کی علم دین کو اپنے کلیجے میں رکھنے کی, جبریل نے ان کے قدموں کو لے اپنے پر کو بٹھا دیا, سمندر کی مچھلیوں نے ان کی زندگی کی دعائیں دی. یہ فضیلتیں ہیں. میرے آقا نے ارشاد فرمایا راتوں کی تاریکیوں میں اٹھ کر قرآن پڑھا کرو, اور قرآن پڑھتے پڑھتے رویا کرو, اور اگر رونا نہ آئے تو رونے جیسی صورت ہی بنا لو. حضرت داتا گنج بخش علی ہجوری سے کسی نے پوچھا تھا, سرکار اگر رونا نہ آئے تو کیا کریں؟ ارشاد فرمایا پھر اپنے مقدر پہ رویا کرو, کتنے سنگ دل ہو گئے ہو کہ تمہارے جرموں پر تمہاری آنکھیں نہیں بہتی. زندگی میں ایک نماز حضرت امیر معاویہ کی قضا ہوئی تھی تو دھارے مال پال کر کے سات تک اپنے گھر میں بیٹھے روتے رہے. رب کی رحمتیں قریب ہوئی اور ستر فجر کا ثواب عطا کر دیا گیا. آج سینکڑوں نمازیں ہماری قضا ہے, لیکن پیشانیوں پہ بل نہیں آتا, کیونکہ دل کا سودا ہم نے دنیا سے کر لیا ہے. ہم دنیا سے مر مٹنے کے لیے تیار ہیں. صبح اٹھتے ہیں کہ دنیا کا خیال, دن بھر سڑکوں میں بازاروں میں اور گزارتے ہیں وہ دنیا ہی کا خیال, شام میں تھکے مادے گھر آتے ہیں تو سوتے ہیں تو خواب میں بھی دنیا ہی نظر آتی ہے, اور خواب میں نوچوں کی گدیاں گنتے نظر آتے ہیں. اٹھتے ہیں تو پھر 9 بجے نہا دھو کر کے پھر کام پہ چلے گئے, تجارت پہ چلے گئے. کیا وقت سحر مؤذن کی یہ صدا تیرے کانوں سے نہ ٹکرائی کہ آؤ کامیابی کی جانب؟ اے مومنوں آ جاؤ بیت اللہ کی جانب, یہ نماز تمہاری نیند سے افضل ہے, تمہاری نیند سے بہتر ہے. یہ کانوں تک آواز نہیں پہنچی. آج ہم نے دل کا سودا کر لیا دنیا سے, اس لیے ہمارے سروں سے رحمت و انوار کی غذائیں کھینچ لی گئی, ہمارے گھروں سے برکتوں کو اٹھا لیا گیا. آج ہمیں تین چوراہے پر ہماری عزتوں کو نیلام کر کے رکھ دیا گیا. آج ہمیں بربادی کے دہانے پر لا کر کھڑا کر دیا گیا. ہمارے بچے آج مصطفیٰ جانِ رحمت کا نام تک برابر نہیں جانا رہے. آج نکاح اگر دولہے کو کلمہ پڑھایا جاتا تو وہ بھی ہجے کرانا پڑتا ہے, نہیں دے دینا مجبور ہے کہ وہ کلمہ تک نہیں پڑھ سکتا. جس کو اپنے دین کا کلمہ بھی برابر یاد نہ ہو وہ مصطفیٰ جانِ رحمت سے کیا خاص وفا کرے گی؟ کیا خاص مصطفیٰ جانِ رحمت سے محبت کرے گی؟ ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. کسی سے محبت کرنے کے لیے اس کی شخصیت کو جاننا ضروری ہے, اس کے حالات کو جاننا ضروری ہے, اس کی سیرت کو جاننا ضروری ہے. جب تک تم جانو گے نہیں مانو گے کیسے؟ ماننے کے لیے جاننا ضروری ہے. جب تمہیں کل رات تک نہیں یاد ہے
और इतना यतीम बना दिया है बाप ने कि बाप के मरने के बाद आज उसके जनाजे पर बेटा जनाजे की दुआ भी नहीं पढ़ सकता। आज इतना यतीम बना दिया अपने बच्चों को। आ जाओ और तवज्जो कर लो इन मदरसों की जानिब। इन चार दीवारियों को देख करके ये ना समझना कि ये तो कौम के करीब और यतीम लोग पल रहे हैं। कभी सुल्तान महमूद गजनवी के दिल में ख्याल आया था कि ये चूटी चटाई पर बैठने वाले बराबर खाने का निवाला भी मयसर नहीं है, ये नबियों के वारिस कैसे हो सकते हैं? फटे पुराने कपड़े पहनने वाले कौम के तीजे चालीसवें का खाना खा करके जिंदगी गुजारने वाले ये नबियों के वारिस कैसे हो सकते हैं? महमूद गजनवी को यह ख्याल आया था कि उलमा नबियों के वारिस नहीं है, नबियों के वारिस ये तो हो ही नहीं सकते हैं। लेकिन एक दिन रात की तारीकी में सुल्तान महमूद गजनवी अपने खादिम के साथ चल रहा था। खादिम आगे आगे सोने के समाधान लिए चल रहा था। उलमा से तवज्जो चाहूंगा, आप बेदार रहे तो ये भी बेदार रहेंगे। सोने के समाधान लेकर खादिम आगे आगे चल रहा था, सुल्तान पीछे पीछे चल रहा था। एक टूटे फूटे मदरसे से गुजर हुआ जो छप्पर रखा हुआ और टूटी हुई ईंटों से चार दीवारियां बनाई गई थी। उस चार दीवारियों के अंदर बैठ करके एक तालिबे इल्म सबक याद कर रहा था। सुल्तान महमूद गजनवी ने देखा तो ठहर गया और क्या देखता है कि मदरसे के लालटेन में तेल भी नहीं है। उस सबक को याद करता है, जब भूल जाता है तो करीब में एक बनिए की दुकान है जहां चिराग रोशन है। दौड़ के जाता है उसके चिराग की रोशनी में अपने सबक को देखकर फिर आता है, फिर बैठ के रखना शुरू कर देता है। बहुत करीब से आज महमूद गजनवी ने कौम को देखा था और इल्मे दीन के लिए यह सड़क पहली मरतबा सुल्तान महमूद गजनवी ने देखी थी। आंखों में आंसू आ गए और वो सोने का समाधान उस तालिबे इल्म को ले जा करके दे दिया और कहा, बेटा ये समाधान तुम अपने पास रखो और आज के बाद इसी की रोशनी में तुम अपने सबक को याद करते रहना। सुल्तान वापस हुआ, जो बिस्तर पे गया नींद के आगोश में तो खाते मुस्तफा जाने रहमत की ज़ियारत नसीब हो गई। मेरे आका खाते तशरीफ लाए और मसलक आला हजरत, मसलक आला हजरत मुस्तफा, नारे तकदीर। इनसे प्यार किया है आमिना के लाल ने, इनका दुलार किया है मुस्तफा जाने रहमत ने। इन्हें हकीर न समझो, इनके कलेजे में वो कीमती हीरा मौजूद है कि दुनिया के खजाने एक तरफ रखे जाए और ये हीरा एक तरफ रखा जाए तो उन खजानों से ज्यादा भारी होगा, क्योंकि कल कयामत के मैदान में ये अपने मुताल्लिकीन अपने लवाहिदीन जो इनसे ताल्लुक रखने वाले हैं खानदान के आप लोगों को जिनको जहन्नम की सजा सुनाई जा चुकी होगी उनकी उंगलियां पकड़कर जन्नत में ले जाते नजर आएंगे। ये वो तलबा है जिनको परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद की वो अजीम दौलत बेवहा से मालामाल किया है कि दुनिया की कोई दौलत इसका मुकाबला नहीं कर सकती है, इसका मुआवजा नहीं कर सकती है। इसलिए मुसलमानों मदरसों को कभी हकीर न समझना। यही मदरसे हैं तुम्हारे ईमान और अकीदे की हिफाजत करते हैं, इन्हीं मदरसों में तुम्हें सजदे का सलीका मिलता है। कभी मस्जिद में तीर को नहीं बचाया गया है, कभी मस्जिद में तीर को नहीं बचाया गया है। जब भी तीर की हिफाजत के लिए सरदार का फल पास करके जो है दिल रखे वाले अहले ईमान खड़े हुए हैं, तो मदरसों की तीर थी जहां अल्लाह ताला रसूल की सदाएं पूरी थी, वही से तीर के मुहाजिर पैदा हुए हैं, वही से तीर की हिफाजत करने वाले पैदा हुए हैं। चाहे हजरत इमाम अहमद बिन हंबल हो, शेर मदरसे की है, हजरत इमाम आजम अबू हनीफा हो, शेर मदरसे की है, हजरत अबू यूसुफ
مدرسے میں پہلے سکھایا جاتا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, مسلک اعلی حضرت, حضرت اللہ و جمال الدین صاحب قبلہ, نعرہ تکبیر. آج تو سو حدیث سمجھ سکتا ہے. آج اگر 100 روپے ممبری مانگی جائے تو منہ ایسے بناتے ہیں جیسے بہت کئی سالوں سے دشمنی رہی ہو. کئی مرتبہ کنڈیاں کھٹکھٹائی جاتی ہیں, اس کے بعد منہ پھیر کر کے 100 روپیہ دے کر کے چلے جاتے ہیں کہ ان لوگوں کا تو کام یہی ہے. میں کہنا چاہوں گا مسلمانوں, ہم نے کسی دنیا دار کے بھروسے پر قرآن کی تعلیم کا بیڑا نہیں اٹھایا, بلکہ احمد مختار کے بھروسے پر اس کا بیڑا اٹھایا. آج ہم یہ سوچتے ہیں کہ ان مدرسوں میں پڑھنے والے بچے کل کو نکلیں گے تو ان کو گورنمنٹی جاب نہ ملے گا, ان کو گورنمنٹی نوکری نہ ملے گی, گورنمنٹی سیلری نہ ملے گی, ان کو آفسوں میں نہیں پوچھا جائے گا, انہیں کسی جو ہے گورنمنٹی سروس میں نہیں رکھا جائے گا. اس لیے ان کی زندگی دوبھر ہوگی, یہ اپنی فیملی میٹر کو نہیں سلجھا پائیں گے. اس لیے ہم نے دیکھا جو ہمارا جو سب سے صحیح تعلیم بیٹا ہے, سب سے تیز ذہن کا بیٹا ہے, اس کی انگلیاں پکڑ کر کے لے جا کے اسکول کے چوکھٹ پہ کھڑا کر دیا, مہنگی سے مہنگی فیسیں بھرنے کے لیے ہم نے سگنیچر کر دیے. اور جو لنگڑا بیٹا تھا, آنکھ کا کانا بیٹا تھا, اسے انگلی پکڑ کے لائے حضرت کے سامنے کھڑا کر دیا اور کہا مولانا صاحب اسے قرآن کی تعلیم دے دو. سبزی رکھنے والی پالیتھین میں ہم نے قاعدہ بغدادی رکھ کر کے اس کو مدرسے میں بھیج دیا اور 600 روپے کا بیگ خرید کر کے ہم نے اسکول والے بچے کو بھیجنا شروع کیا. ٹفن کا بات الگ ہے, پانی کے لیے بادل الگ ہے, اور اس کے بعد صبح سویرے ہی وقت شہر وہاں اٹھ کر کے بچے کو نہلانے دھلانے کا کام شروع کرتی ہے, کھانا بناتی ہے, لنچ پیک کرتی ہے, اس کے بعد باپ اس کے انگلیوں کو پکڑ کر کے اسکول کی دہلیز تک لے جاتا ہے. اور ادھر لنگڑا بیٹا جس پر 50 روپے بھی خرچ نہیں ہو رہے تھے, زکات اور فطرے کے چاول اور دال کو کھا کر کے اپنی زندگی کو گزارتا رہا. اور اس کے بعد وقت گزرتا رہا, ایک دن ایسا آیا کہ وہ اسکول میں جانے والا بیٹا ڈاکٹر بن گیا. اور ادھر لنگڑاتے لنگڑاتے قدموں سے مدرسے میں آنے والا وہ حقیر بیٹا جس پر ماں باپ کی بھی نگاہیں التفات برابر نہیں ہوتی تھی, وہ بچہ حافظ قرآن ہو گیا. سبحان اللہ, قرآن کے 30 پاروں کو اپنے کلیجے کی تختی پر اس نے نوٹ کر لیا. اور ایک وقت ایسا آیا کہ باپ کی زندگی وفا نہ کر سکی, داغے مفارے کر دے گیا, باپ کی روح کب سے انتری سے پرواز کر گئی. جس پر کروڑوں خرچ کیا تھا وہ ڈاکٹر بیٹا مجبور کھڑا ہے, بستی والوں کو آواز دے رہا ہے کہ میرے باپ کو نہلاؤ, مجھے نہلانے کا طریقہ نہیں معلوم ہے, میرے باپ کو کفن میں دلہن پکڑانے کا طریقہ نہیں معلوم ہے. لنگڑا بیٹا لنگڑاتے ہوئے قدموں سے لوٹے میں پانی لے کر کے آگے بڑھتا ہے اور پانی ڈالتا جاتا ہے, بھیگی پلکوں کے ساتھ اپنے باپ کے جسم کو دھلتا جاتا ہے. اور اسے بچپن کا وہ پیار یاد آتا ہے کہ کبھی باپ نے اسے گود میں لے کر کے ایسے ہی سب کیا تھی. دھلتا جاتا ہے, آنکھیں بلک رہی ہیں اور دل ہی دل میں مالک حقیقی کی رحمتوں کو متوجہ کرتا ہے اور عرض کرتا ہے میرے مالک, میرے باپ کی مغفرت فرما دے, میرے باپ کی بخشش فرما دے. اور اس کے بعد جنازہ تیار ہوتا ہے, مصلی بچھتا ہے, ڈاکٹر بیٹھا تو پچھلی صف میں دبک کے کھڑا ہے, آج اسے جنازے کی دعا بھی نہیں یاد ہے جس پر باپ نے پیٹ کے لک میں کاٹ کر کے کروڑوں خرچ کر کے اسے جو ہے ڈاکٹر کی ڈگری دلوائی تھی, آج وہ پچھلی صف میں کھڑا ہے, آج اتنا مجبور ہے کہ اپنے باپ کے جنازے کی دعا بھی نہیں کر سکتا ہے, اپنے باپ کے مغفرت کی دعا بھی نہیں کر سکتا ہے. لنگڑا بیٹھا لنگڑاتے ہوئے قدموں سے مصلی پر پہنچتا ہے اور نیت باندھتا ہے, اور نیت باندھنے کے بعد دبدبائی ہوئی آنکھیں ہیں اور کانپتے ہوئے ہونٹوں کے ساتھ وہ دعا شروع کرتا ہے, اللہم اغفر لی, میرے مالک میرے باپ کی بخشش کر دے, میرے باپ کی مغفرت کر دے. بھیگی پلکوں کے ساتھ اس نے جنازے کی دعا پڑھی اور اس کے بعد باپ کا جنازہ اٹھا قبر کی منزل تک پہنچا. ڈاکٹر بیٹا اس لائق نہیں کہ قبر میں اتر کر باپ کے جنازے کو قبر میں لٹا سکے, وہی لنگڑا بیٹا قبر میں اترتا ہے اور اپنے باپ کے لاشے کو جیسے ہی گود میں لیتا ہے چیخیں نکل جاتی ہے اس کی,
और बचपन की याद ताजा हो जाती है कि मेरे बाप कल को तूने मुझे गोद में खिलाया था, आज मैं तुझे गोद में लेकर के कब्र की गोद के हवाले कर रहा हूँ। कब्र की गोद में लेटाते ही बिस्मिल्लाह वाला मिल्लत रसूलुल्लाह की दुआ वीर सभा हुई, उसके बाद तकते लगे मिट्टियां बराबर कर दी गई, सिरहाने की तरफ किबला की जानिब से खड़े होकर के बेटे ने डॉक्टर बेटा तो अलग खड़ा है, वही लंगड़ा बेटा नियत बांध करके कुरान का नगमा शुरू करता है। إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ऐसे ही कुरान का नगमा छेड़ा। मेरे मौला ने फरिश्तों से इरशाद फरमाया, मेरे प्यारे फरिश्तों, जिसका बेटा जमीन पे मुझे रहमान रहीम कहके पुकारता हो, मैं उसके बाप को जमीन के नीचे अजाब से मेरी रहमतों को गवारा रही है। इसके जन्म इसके कब्र में की जन्नत की खिड़की खोल दी जाए, जन्नत का बिस्तर लगा दिया जाए, हुक्म दे दिया जाए, सो जाए जैसे कि दुल्हन सोती है, जिस पर करोड़ों खर्च किए वो तो कुछ न कर सका, चंद आयते बाप की कब्र को तिलावत न कर सका, और जिसको हमने हकीर समझा था वही बख्शिश की जमानत बन गया, वही निजात का जरिया बन गया। इसलिए मदरसों को हकीर न समझो, मदरसे तुम्हारी दुनिया भी संवारते हैं, आखिरत भी संवारते हैं, और कल मैदान कयामत में अगर बाप जहन्नमी हुआ तो बेटा हाफिज़े कुरान है तो बाप की उंगलियां पकड़ करके जन्नत में ले जाता नजर आएगा। इन मदरसों को हकीकत की नजर से न देखो, याद रखो तुम एक पैसा अगर इनकी इमारतों में खर्च करते हो और इससे अगर दुनिया की ईद खरीदी जाती है तो ईद जो है वो कानून बनकर पत्थर से मिला करके बनाई जाती है, तो एक पैसा अगर तुम यहाँ देते हो और उससे कंकर पत्थर इकट्ठा करके ईद बना करके तामीर में लगा दी गई, उस ईद को तामीर में लगाया गया तो यहाँ ये अमल तुमने किया और सोने का महल ताबीर होता है, यहाँ तो मिट्टी का महल बनाते हो, यहाँ मिट्टी अगर देते हो तो वहाँ सोने का महल ताबीर होता है। रब इतना करीम है, इसलिए एक एक रुपए अपने बाल बच्चों के सदके और खैरात समझ करके इन मदरसों में ला करके जमा किया करो, और कभी उलमा को मायूस ना करो, ये उलमा नबियों के वारिस है, याद रखो अगर इनका दिल लूटा तो मुस्तफा जाने रहमत का दिल लूटेगा, इसलिए कभी भी इनसे मुंह ना बोलो और दिल कभी दुनिया को ना दो, मदरसों से करीब रह करके आओ और दिल का सौदा करो मुस्तफा जाने रहमत से। हजरत हंजला रजी अल्लाह तआला अन्हु, शादी की पहली रात है, नई नवेली दुल्हन घर में कदम रखी है, रात का आधा पहर गुजरा होगा, मियां बीवी बिस्तर से आराम कर रहे हैं, हर एक की ख्वाहिश होती है, तमन्ना होती है कि जिंदगी के कुछ पल सुकून और इत्मीनान से गुजारे जाए, लेकिन रात का आधा पहर गुजरा होगा, इतने में मदीना की तारीख गलियों में एक सदा गूंजती है, अर-रहील अर-रहील, मैदाने कारदार के लिए तैयार हो जाओ, मैदाने जंग के लिए तैयार हो जाओ। इस्लाम का कलमा पढ़ने वाले गयूर जवानों, चलो चलो तुम्हें मुस्तफा जाने रहमत ने तलब किया, आकाए आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें बुलाया है। हजरत हंजला उठकर बैठ जाते, बीवी ने दामन थाम लिया, कहा मेरे सरदार मुझसे कौन सी खता हो गई है, मुझसे कौन सी गलती हो गई है जिसकी बुनियाद पर यकायक आप उठकर बैठ गए। हजरत हंजला ने इरशाद फरमाया, मेरी शरीके हयात तुमसे कोई खता नहीं हुई, कोई गलती नहीं हुई, बल्कि मेरे मुस्तफा जाने रहमत का मुनादी आवाज दे रहा, दामन छोड़ो नहीं तो पहुंचने में अगर ताखीर हो गई, और मेरे आका
نے اپنے غلاموں پر نگاہیں ڈالی اور مجھے نہ پا کر کہیں آپ کا دل لوٹ گیا تو حنزلہ اس جرم کا کفارہ اپنی زندگی میں کبھی ادا نہ کر سکے گا۔ اس لیے شریک حیات دامن چھوڑو، میں نے نکاح کے کلمات سے پہلے اسلام کا کلمہ مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ میں پڑھا، تم سے عہد و پیمان کرنے سے پہلے میں نے مصطفیٰ جان رحمت سے عہد و پیمان کیے ہیں، میں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کچھ وعدہ کیا ہے، اس لیے میری شریک حیات جانے دو تمہاری محبت ہے سراخوں پر، تمہاری عقیدت ہے سراخوں پر۔ بیوی جب دبائی ہوئی آنکھوں سے عرض کرتی ہے میری شریک حیات، میرے شوہر نامدار کہاں جانے کی اجازت مانگ رہے ہو؟ ایسی جگہ جانے کی اجازت مانگ رہے ہو جہاں عورتوں کے مال کے سندور کھرچ دیے جاتے ہیں، جہاں بازو قلم کیا جاتا ہے، جہاں بچوں کو یتیمی کا تاج لگایا جاتا ہے، ایسی جگہ پر جانے کی اجازت مانگ رہے ہو؟ میں نے نہ جانے کتنے خواب کو اپنے آنکھوں میں تعمیر کیے تھے، نہ جانے کتنے شیش محل کی تعمیر کی تھی، آج وہ میرا شیش محل چکنا چور ہو رہا۔ حضرت حنزلہ نے کہا بیوی فخر کرو، میں اسے میدان کا مسافر ہوں کہ اگر بچ کے آ گیا تو غازی کہلاؤں گا، اور اگر میدان میں اسلام کے کام آ گیا تو شہید کہلاؤں گا، اگر بچ کے آ گیا تو میری شریک حیات پھر ملاقات ہوگی، اور اگر میدان میں اسلام کے کام آ گیا شہید ہو گیا تو کل قیامت کے میدان میں ایک دوسرے کو مصطفیٰ کے سہارے ڈھونڈ لیں گے، ایک دوسرے کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سہارے ڈھونڈ لیں گے۔ اس لیے شریک حیات دامن چھوڑو، گھوڑے پر سوار ہوئے، ایڑ لگائی اور آخری مرتبہ حسرت بھری نگاہ اپنے گھر کی چوکھٹ پر کھڑی ہوئی بیوی کے مکھڑے پر ڈالا اور بھیگی پلکوں کے ساتھ سے چہرہ پھیر کر کے واپس ہو گئے۔ سرکار کے قدموں میں اپنے آپ کو پیش کیا، صبح کو میدان کاردار میں شرکت ہوئی اور جان جانے آخری کے حوالے کر دی، جامع شہادت کو حنزلہ نے نوش کر لیا، لاش تڑپ کر کے ٹھنڈی ہو گئی۔ میرے مصطفیٰ کریم نے جنگ کے اختتام کے بعد ارشاد فرمایا صحابہ سے کہ اپنے بھائیوں کی لاشیں اکٹھی کرو تاکہ جنازہ پڑھ کر کے انہیں دفن کیا جائے، تجہید و تقسیم کا کام انجام دیا جائے۔ شہیدوں کی لاشیں لائی جا رہی ہیں، کسی کا سر الگ ہے تو کسی کا بازو الگ ہے، اٹھا اٹھا کر کے صحابہ سرکار کے قدموں کے قریب ان لاشوں کو کر رہے ہیں۔ مسلمانوں، آج تمہارے سامنے تھال میں حلوہ رکھ کر کے گویا پیش کر دیا گیا، آج سائیکلوں نسخے مسجد میں موجود ہے، جب چاہو اٹھا کر کے پڑھ سکتے ہو، لیکن ذرا 1450 پہلے پیچھے مڑ کر کے دیکھو کتنی خون آسام گولیاں دیکھی ہیں اسلام کی تاریخ میں، اس قرآن نے کتنے فکر کے ٹکڑوں کو چڑھتے ہوئے زمین پر دیکھا ہے، کتنے دل کے ارحق پر خون کو کلتے میدان کاردار میں دیکھا ہے، ان 30 پاروں نے نچالے کتنے جگر کے ٹکڑوں کا کلیجہ چاٹ ہوتے دیکھا ہے، کلیجہ چباتے ہوئے بھی دیکھا ہے۔ بڑی درد بھری داستان ہے تمہاری عظیمتوں پر مشتمل داستان ہے تمہاری، لیکن آج ہم نے دنیا کو دل دے دیا، آج پیچھے مڑ کر ہم نہیں دیکھتے دل پہ جنہوں نے سر پر کفن باندھ کر کے دین پہ اپنے آپ کو نچھاور کر دیا تھا، آج ان کی قربانیاں ہم کیوں ان کی قربانیوں پر مٹی ڈال رہے ہیں، ان کی قربانیوں پر ہم کیوں خاک ڈال رہے ہیں؟ آج ہم سے شہدائے احد کی روحیں پوچھ رہی ہیں، ہم سے شہدائے بدر کی روحیں پوچھ رہی ہیں، ہم سے کربلا والوں کی روحیں پوچھ رہی ہیں کہ کیا اسی لیے ہم نے اپنے جگر کے ٹکڑوں کی قربانیاں دی تھی کہ یہ امت شراب خانوں پر بیٹھ کر کے شراب کی بوتلیں چمکائے، چوہے کے اڈے پر بیٹھ کر کے اسلام کے قوانین کی دھجیاں بکھیرے، گلی کوچوں میں بیٹھ کر کے مسجدوں کو ویران کر کے برباد کر کے اپنی پیشانی کو سجدے سے دور کرنے کا اسی لیے قربانیاں دی گئی تھی، جگر کے ٹکڑوں کو قربان کیا گیا تھا، لال لوہوں کو قربان کیا گیا تھا؟ نہیں نہیں، اس لیے قربانی نہیں ہوئی تھی بلکہ قربانی تمہارے لیے تھی مسلمانوں، قربانی تمہارے لیے تھی، نہیں تمہارے نسیمن کو نہ جانے کس میدان میں خاکستر کر دیا گیا ہوتا، نہ جانے کہاں تمہیں پامال کر دیا گیا ہوتا، تمہارا وجود بھی نہ ملتا۔ تمام لاشیں سرکار کی بارگاہ میں اکٹھی کی گئی، حضرت حنزلہ کی لاش نہیں مل رہی تھی، بعد میں ملی، لا کر سرکار کے قدموں میں حاضر کی گئی، بالوں سے پانی کے قطرات ٹپک رہے تھے۔ صحابہ نے عرض کی تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا، صحابہ، حنزلہ پر غسل واجب تھا، فرشتوں نے اپنی جھرمٹ میں آب کوثر سے نہلایا، حنزلہ کو آب کوثر سے غسل دیا گیا، شہدا کی لاشیں اکٹھی کی گئی، جنازہ پڑھنا ہے، دفن کرنا ہے۔
अब यहां पर मैं उलमा की खास तवज्जो चाहूंगा, शहीदों को नहलाया नहीं जाता, शहीदों को नहलाया नहीं जाता, बल्कि कफन भी नहीं दिया जाता अगर शरई कपड़ा मौजूद है तो। अगर शरई कपड़ा नहीं है तो कुछ अलग से दिया जाएगा, नहीं तो उन्हीं खून में नहाए हुए जोड़ों में उस जन्नती दूल्हे को जमीन के हवाले कर दिया जाएगा। शहीदों को नहलाया नहीं जाता, क्यों? शहीदों को गुस्ल क्यों नहीं दिया जाता? तो मेरा भी इतिहास छोड़ हो रहा है, ये नए दीन अंबिया की जमात बैठी हुई है। मेरा दिल बोल हो रहा है कि शोहदा की रूहें कह रही है अभी रहने दो, जख्मों को पानी न डालना, अभी जख्मों को न भूलना, अभी इन जख्मों को किसी और मैदान में दिखाना है, किसी और मैदान में दिखाना है। अब आका की हदीस सुनो, मेरे आका ने इरशाद फरमाया, मैदान कयामत में शोहदा अपने जख्मों के साथ हाजिर होंगे। सुभान अल्लाह, शोहदा अपने जख्मों के साथ हाजिर होंगे और उन जख्मों से खून टपक रहा होगा और उन खून के कतरात से मुश्क अंबर की खुशबू आ रही है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उन खून टपकते जख्मों के साथ वो शोहदा हाजिर होंगे और कहेंगे, मालिक मैंने तेरे कुरान की नौकरी की, तेरे महबूब के कदमों पे दिल का सौदा करके मैंने ये जिंदगी उनके कदमों पे वार दी। मेरे मालिक आज इन जख्मों को, इन टपकते खून के कतरात को देख, क्या मैंने उस नौकरी का हक अदा किया कि नहीं, मैंने वो नौकरी निभाई कि नहीं। और फिर महशर में भी महशर बपा होगा, फिर कयामत में भी अलग कयामत कायम होगी, जब मीरे करबला मेरा और हुसैन उन जख्मों के साथ हाजिर होगा। छोटा अली अस्कर अपने खून, अपने गले से बहते हुए खून के साथ हाजिर होगा। अली अकबर हाजिर होंगे, बाजू कटे हुए अब्बास भी पहुंचेंगे, हजरत कासिम जवान भी पहुंचेंगे, तो एक हंगामा होगा मैदान महशर में। फातिमा के जिगर के टुकड़ों के जख्मों से खून रस रहा होगा कयामत के मैदान में। लेकिन नबी की लाडली बेटी, मुसलमानों तुम्हें आज कोई परवाह नहीं है, लेकिन जरा पीछे मुड़ के देखो, तुमसे कितने लोगों की उम्मीदें दबी हुई हैं, कितने लोगों के तुम दुलारे हो, कितने लोगों के तुम प्यारे हो। मैदान कयामत में नबी की लाडली बेटी हजरत खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा हाजिर होगी और अर्ज करेगी, मौला की बारगाह में मेरे मालिक को यजीदियों से तो बात भी नहीं करना चाहती, यजीदियों का मामला क्या है तू समझे? आज मैं अपने जिगर के टुकड़ों के खून के कतरे का एवज और बदला ये चाहती हूँ कि मेरे बाबा जान की गुनहगारों की बख्शिश कर दे, मेरे बाबा जान की गुनहगारों की मग़फ़िरत फरमा दे। आज करबला वालों के खून का बदला यही है कि मेरे बाबा जान के गुनहगार उम्मत की मग़फ़िरत फरमा दे, बख्शिश फरमा दे। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, मसलक आला हजरत, हजरत अल्लामा कमालुद्दीन साहिब क़िबला, अंजुमन उलेमा ने मुस्तफा, नारे तकबीर। तो आज हमें सोचना है कि हमें दिल का सौदा किससे करना है, हमें दिल किसको देना है। अगर दिल दे दिया अहमद मुख्तार को तो उसकी कदर की जाएगी, और अगर दिल दे दिया किसी दुनियादार को तो उसका नुकसान और खसारा उठा के रहोगे। आज भी हो जो बराहीम का ईमा पैदा, आज कर सकती है अंदाजे गुरी का पैदा, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। मुसलमानों, आज हमारा वकार डूब गया, क्योंकि आज हमारी सीरत की झलकियों में मुस्तफा जारे रहमत की सीरत दिखाई नहीं पड़ती। आज अगर हमारे साथ किसी का तिजारत का मामला हो तो लोग अगर नाम सुन ले तो अपना मामला कट कर देते हैं कि ये मुसलमान है, जरूर धोखा देगा। कभी तुम्हारे वफा की दास्तानें इसी हिंदुस्तान के कलेजे पर दोहराई जाती थी, और तुम्हारे दरबारों में जो है इंसाफ की देवियां रख दिया जाती थी,
और तुम्हारा बादशाह भी दिल्ली की जामा मस्जिद के मुसल्ले पर खड़े होकर के तरावी सुनाया जाता था। बेशक तुम्हारे दरबारों में कुरान के नगमे गूंजा करते थे, लेकिन जब से उन दरबारों में शराब शराब की बोतलें खनकने लगी और तवायफों का जमावड़ा हुआ गुजरा और हराम कारियां होने लगी और वाजिद अली जैसे नाहजार को 360 बच्चेलों को रख करके दरबार में खुले आम सेना कारियां करने लगे तो तुम्हारे चेहरों से हया की चादरें कहीं चली गई और जीत चौराहे पर तुमको बेनकाब करके रख लिया गया क्योंकि तुम्हें परवरदिगार आलम ने जमीन पर खलीफा इसलिए नहीं बनाया था कि सेना कारियां आम की जाय शराब की बोतलें दुनिया में तुम चलोगे तो कौन तुम्हारे खुशबुओं से ईमान को जो है अपने कलेजे में जज्ब करेंगे ईमान का कलमा उसे नसीब हो जाएगा इस्लाम से करीब हो जाएगी जब तुम जिस काम जिस बस्ती से गुजर जाओगे तो बस्ती वाले ये कहने पर मजबूर होंगे कल को कहे थे कि ये तो कोई इंसानों की नहीं बल्कि जिन्नातों की जमात मालूम होती है। चंद चेतड़े अपने बदन पर डाले हुए क्या बद्र की तारीख भूल जाओगे जब तुम्हारी 0% तादाद थी आज तो तुम 1 अरब 40 करोड़ की तादाद में दुनिया से चल रहे हो आज 1 अरब 40 करोड़ की तादाद में तुम्हारा सर गिना जा रहा है आज तुम्हारी गिनती की जा रही है लेकिन कल को 0% की तादाद थी तुम्हारी लेकिन जब वो 313 की निहत्थी जमात जब मदीना से निकली है तो मदीना के चौकों और होटलों पर यहूद नसारा बैठे हुए थे और उन्होंने आप इधर देखें आप किसी आदमी को क्यों इतना गौर से देखने लगे वो लोग अपना काम कर रहे हैं आप हम या तो कहिए हम भी देखें बंद कर दे माइक यार मैं तो पसीना निचोड़ रहा हूं और आप जिसके लिए मरे थे वही रह गए वजू करते हैं दुरूद पाक اللهم صل على سيدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مولانا محمد الباری وسلم صلوات و سلام دائم علی کے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں کوئی لطیفہ نہیں دے رہا میں درد دل سنا رہا ہوں آپ کو اور اس قوم کا ترجمہ کر رہا ہوں بیٹھ کر کے اگر میں گاہی لولی لنگڑی اردو اور فارسی اور عربی سنا کر کے نکل جاؤں تو آپ کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا بلکہ میرے علم کا گلگلہ تھوڑی دیر کے لیے علماء تسلیم کر لیں گے لیکن آپ کو کچھ نہ مل سکے گا میں آپ کی زبان میں آپ کا ترجمہ کر رہا ہوں اس لیے اٹھاؤ اپنی تاریخیں اور دیکھو تم اس آئینے میں اپنی صورتیں دیکھو تم کس جو ہے جوہری کی وہ عظیم چنندہ ہوئے چنندہ ہیرے ہو جس کی قیمت اس دنیا میں نہیں لگائی جا سکتی آپ اسے مڑ کر کے دیکھو 313 کی تعداد مسلمانوں کی ہے یہ مٹھی بھر مسلمان اور غربت کا عالم یہ ہے کہ 313 میں سواری کے لیے صرف ایک گھوڑا یا ایک روایت میں 2 گھوڑے 6 زرہ ٹوٹی ہوئی تلواریں ہیں زیادہ تر لوگوں کے ہاتھوں میں کھجوروں کی ڈنڈیاں جب نکلے ہیں مدینہ سے تو یہود و نصارا نے پوچھا تھا ان مسلمانوں سے کہاں جا رہے ہو تو کہا تھا جنگ کرنے جا رہے ہیں کس سے جنگ کرنے جا رہے ہو مکہ والوں اچھا اب تک تو تم کو بدبو ہی کہا جاتا تھا تم بدبو سے بھی بدتر ہو گئے ہو پاگل تو نہیں ہو گئے جہاں ایک ایک آدمی 500 آدمیوں کا طرح مقابلہ کرنے والا ہو اور تم ٹڈی دل لشکر لے کر کے تم وہاں پر جا رہے ہو مقابلہ کرنے کے لیے پاگل تو نہیں ہو گئے مدینہ کے لوگوں مسلمانوں تمہیں کیا ہو گیا یہ کھجوروں کی ڈنڈیاں لے کر میدان کارزار میں مقابلے کے لیے جا رہے ہو غربت کا یہ عالم ہے کہ جس کھجور کو چوس کر کے سحری کرتے ہیں وہی کھجور بچا کے رکھیں دوبارہ چوس کر کے اثار کر لیتے ہیں یہ حالت ہے غربت کی یہود و نصارہ نے منہ چڑھایا تھا اور آپس میں ہنسی ٹھٹھے کیے تھے لیکن یہ مسلمانوں کی فوج پیچھے تھی آگے آگے کملی اوڑھے میرے سرکار چل رہے تھے سبحان اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ آگے آگے میرے سرکار اپنی کملی چادر اوڑھے چل رہے تھے تو مسلمانوں نے یہود و نصارہ کے سوال کا جواب اس طرح دیا یہود و نصارہ یہ ٹوٹی ہوئی تلواریں کھجوروں کی ڈنڈیاں نہ دیکھو بلکہ یہ جو آگے چادر اوڑھے جا رہے ہیں
न तैगो तीर पर तकिया, न खंजर पर, न भाले पर, भरोसा है तो इस दादा की काली कमली वाले पर। अगर इनकी निगाहें सीधी रही तो कैसा फैसला की गर्दने भी कदमों में पड़ी होगी, और अगर इनकी निगाहें टेढ़ी हो गई तो लोगों को गड्ढियों पर ऐसे की जिंदगी गुजार कर ही सभी लोग करके रख दिए जाएंगे। सर ये है कि इनकी नजर सीधी रहे, अगर इनकी नजर सीधी है तो हरी रोने वाला, हरी रो रेशम के लिबास पहनने वाले और हीरे जवाहरात की काली लोगों पर चलने वाले भी अपने दरबारों में काम रहे थे मुसलमानों की राय मुसलमानों का हुआ था। और चलते ही चले गए कुफारों में से मक्का से उधर। अबू जहल ने अपना एक जासूस भेजा था, उमैर नाम था उसका, कहा था जाके पता लगा मुसलमानों की तादाद कितनी है, उनके पास ऑटो घोड़े कितने हैं, तलवारें कितनी हैं, जरह कितनी हैं। उमैर आया और आकर के उसने जायजा लिया, लौट के गया। अबू जहल ने बड़ी तेजी से पूछा, बता क्या खबर लेके आया, कितनी तादाद है? कहा बस तीन ऊंट खा सकेंगे, यानी 300 से कुछ ऊपर नीचे तादाद। कहा अच्छा, बहुत कम है। तलवारों का क्या हाल है? कहा ज्यादातर लोगों के हाथों में तो हमने डंडियां देखी है खजूरों की। तो हंसने लगा। कहा सवारी का क्या हाल? कहे एक घोड़ा ठट्ठा मार के हंसा और अपनी फौज से मुखातब होके कहा मक्का वालों रस्सियां इकट्ठी कर लो, सुबह को चलो इनको बांध के लाएंगे, ये जंग क्या करेंगे, जिनके बदन पे कुर्ता भी मयस्सर नहीं है वो जंग क्या करेंगे, चलो इनको रस्सियां इकट्ठी करो बांध के लाएंगे और हरमे काबा में खड़ा करके इन्हें तमाशा दिखाएंगे और लोगों से कहेंगे ये वो काम है जिसने अपने बाप दादाओं का धर्म छोड़ दिया, अपने बाप दादाओं का दीन छोड़ दिया, चलो बांध के लाएंगे। अब मैं तवज्जो चाहूंगा, उमैर ने जो दूसरी रिपोर्ट पेश की, उमैर ने कहा अबू जहल अभी बात पूरी होने दे, अभी बात पूरी होने दे, इतने इतना भी खुश होना ठीक नहीं है। मैं जिस कौम को देख के आया हूं उसके आंखों में खून उतरा हुआ देखा है, यसरत की ऊंटनियां अपने पुश्तों पर तुम्हारी बौतें उठा के लाई है, वो जख्मी सांपों की तरह पेटों से हाथ खा रहे हैं और जब तक के तुम्हारे नबी का खून निचोड़ न देंगे उस वक्त तक उनमें का कोई डर नहीं सकता। मैं जिस कौम को देख करके आया हूं वो अपने आप को जब तक खाकों खून में तड़पता हुआ न छोड़ेंगे उस वक्त तक अपने पैगंबर के जिस्म पर आज भी नहीं आने देंगे। वो जितने हैं वो अपनी जगह से बाहर से घिर जाता उनके आंखों में खून उतरा है और मदीना से ऊंटनियां अपने पीठों पर गोया तुम्हारी मौतें धोकर के लाई है। अबू जहल रस्सियां इकट्ठी करने से बेहतर है कि रात की तारीखी में अगर भागना है तो भाग ले, अगर भागना है तो भाग ले, नहीं तो मैं जो देख के आया हूं वो कुछ और है। अबू जहल नहीं माना तो सुबह को 70 काट दिए गए, 70 गिरफ्तार कर दिए गए और उसी में 40 से ज्यादा सरदाराने मक्का को पीस करके रख दिया गया। उसी जंग में 1000 के ऊपर तादाद मक्का से आए थे लड़ने के लिए और 313 टिड्डी दल जो है मुसलमानों की लश्कर जिन्होंने पीस करके रख दिया, उतबा साहिबा मुगीरा अबू जहल अबू लहब, ये जैसे बड़े बड़े सरदाराने कौम को जो है पीस करके रख दिया और उनके कदमों को पकड़ करके घसीट घसीट करके बंद के गढ़े से डाला गया। मुस्तफा करीम बंद के गढ़े के किनारे खड़े होकर के चलाल में चेहरा सुर्ख है मुस्तफा जाने रहे बच्चा इंसाफ फरमा रहे हैं। आया वो जहर तू पहुंच गया अपने लाखों होता के पास तुझे बचा लिया, क्या तेरे बाबूदों ने तो अपने ठिकाने को देख लिया। वो जहर हजरत उमर आए कहा सरकार इन मरे हुए लोगों से क्या कह रहे हैं, मेरे आका ने इंसाफ फरमाया उमर ये तुम जिंदों से ज्यादा ये मरे हुए सुना करते हैं, मरे हुए तुम जिंदों से ज्यादा सुना करते हैं, लेकिन कामयाबी कैसे मिली उस? उन्होंने दिल दुनिया को नहीं दिया था, दिल का सौदा मुस्तफा जाने रहमत से किया था। पीछे मुड़ करके बीवी का हाथ मुखड़ा ना देखा, पीछे मुड़ करके जमीनों जायदाद की फिक्र ना की, पीछे मुड़ करके उन्होंने अपने खजूरों और बागात को ना देखा, पीछे मुड़ करके बच्चों के
लेकिन पीछे मुड़ करके अपने घर को अपने घर को अपनी फैमिली को न देखेंगे, क्योंकि हमने दिल का सौदा आपके कदमों में कर लिया है। अब बच्चों का चेहरा भी उस सौदे के बीच में हायल नहीं हो सकता है। परवरदिगार आलम ने मुसलमानों को फतह नुसरत अता फरमाई, लेकिन कैसे कामयाबी मिली है। मस्जिद अरीज खजूरों के जो है टहनिया इकट्ठी करके एक झोपड़ी तैयार की गई थी बद्र के मैदान में। हजरत सिद्दीक अकबर बज़ाहिर उसके सिक्योरिटी गार्ड थे। मेरे आका के आराम के लिए इबादत के लिए सहाबा ने वो जो है खजूरों का छप्पर वाला एक छोटा सा कमरा तैयार किया था। आज भी वहां मस्जिद तामीर है जिसे मस्जिद अरीज के नाम से याद किया जाता है। हजरत सिद्दीक अकबर बयान करते हैं, रात की तारीखी में मैंने देखा मेरे आका ने अपनी पेशानी को जमीन पे रख दिया और सिसक सिसक करके रो रहे हैं पैगंबर, धारे भार मार करके मेरे आका रो रहे हैं। उधर तो कुफारे मक्का शराब के नशे में धुत पड़े सो रहे हैं और इधर मेरे आका आंसुओं के कतरात गिराए जा रहे हैं। जमीन सर्द हो गई। हजरत सिद्दीक अकबर कहते हैं, सरकार की चादरें मुबारक कभी सरक करके कंधे पर आती, कभी सर पे आती, कभी जमीन पे गिर जाती। और इस कदर थारे मार मार करके मेरे आका रो रहे थे बद्र के मैदान में। रात की तारीखी में हजरत सिद्दीक कहते हैं कि मैं अर्ज करता, या रसूल अल्लाह बस कीजिए, बस कीजिए सरकार, इस कदर न तकलीफ में उठाइए, बस कीजिए, आपका रब जरूर वादा वफा करेगा। लेकिन आका रोए जाते यहाँ तक कि सिद्दीक कहते कि मुझे भी रोना आ गया, मैं भी रोने लगा। सरकार सरदारों कतार रो रहे थे और रोते हुए मेरे आका अपने जबाने पैसे तर्जमान से जुमला अदा कर रहे थे, मेरे मालिक ये जो तिनको को चुन चुन करके मैंने छोटा सा घोंसला तैयार किया, मैंने इस घोंसले को तैयार करने के लिए न जाने कितनी तकलीफें उठाई है। मैंने शायद के मैदान में पत्थर दिखाए, मैंने औकात के बाजार में गालियां दिखाई, मैंने हरमे काबा में ऊंट की ओझड़ियों का वजन भी बर्दाश्त किया, मैंने पागलों मजनू जैसे कुफारों के दिए हुए खिताब को भी सुना है, मैंने उस दर्द को झेला है, पेट पर पत्थर भी मारा है, सच्चे में रो रो करके अपनी पेशानी को रख करके कभी उसे हमजा मारा है, कभी उमर मारा है। मौला मैंने इस छोटे से घोंसले को जो तैयार किया है, मैं नहीं कहता कि इन्हें बचा ले, मैं आज नहीं कहता कि इन्हें बचा ले, लेकिन मेरे मालिक आज अगर ये मेरे छोटे से नशे मन में कुफर की आग लग गई, मेरे नशे मन को आज खाकिस्तर कर दिया गया तो मेरे मालिक सुन ले, फिर कयामत तक तेरा नाम लेने वाला इस जमीन पे कोई पैदा ना होगा। आज लाख तेरे हाथ में तेरे पैगंबर के आंसुओं, अपने पैगंबर के आंसुओं की कतराहट की वजह से अपने पैगंबर के दुआओं को कबूल कर, आज अगर ये मुट्ठी भर मुसलमान पीस करके अगर पिए गए तो फिर कयामत तक तेरा नाम लेवा इस जमीन पे कोई पैदा ना होगा। इतना कह ही रहे थे सरकार के सज्जे से सर उठाए और मुस्कुराने लगे। इरशाद फरमाया, सिद्दीक खुश हो जाओ, वो देखो जिब्रील घोड़े पर सवार उतर आए हैं, वो देखो फरिश्तों की जमात आ गई है तुम्हारी मदद के लिए, मौला ने फरिश्तों को भेज दिया है। तो सहाबा कहते हैं, गर्दन कट रही थी, काटने वाला दिखाई नहीं पड़ रहा था, तलवार चल रही थी लेकिन दिखाई नहीं पड़ रहा था, और हीरे और चट्टी की तरह कलम हो रहा था और किए जा रहे थे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे में सर रख कर दारों कतार रो रो करके इस उम्मत की कामयाबी की दुआएं मांगी हैं। आज वही उम्मत अगर दुनिया के ख्वाहिशात और चंद दिनों की जिंदगी के लिए, उसके लज्जात के लिए अगर कुत्तों की तरह दौड़ दौड़ करके अपने आप को फना कर दे और कुरान को पसे पुष्ट डालते, कुरान को सिर्फ इसलिए घर में रखा जाए कि कोई बूढ़ा अगर मरने लगे तो उसके सिरहाने खड़े होकर के सूरह यासीन की तिलावत कर दी जाए, अगर कोई नया घर तामीर हो तो उसमें कुरान खानी कर दिया जाए, अगर नई दुकान खोली जाए तो उसकी जो उसमें जो है तिलावत कर दी जाए, अगर माँ बाप का इंतकाल हो जाए तो किराए के मदरसे से बच्चों को ला करके कुरान की तिलावत करवा दी जाए। किराए के कुरान पढ़वाने वालों, कुरान तो वो नुस्खा है कि सवाब मिलकर रहेगा,
लेकिन किराए पे पढ़वाने से ज्यादा बेहतर था कि लाडला बेटा जिसे खूने जिगर दे करके माँ ने सींचा है चंद आयते पढ़ के भीगी पलकों के साथ अपने बूढ़ी माँ के रूह को इंसाने सवाब कर देता। तो पचासों बच्चों के पढ़ने से जो नेकिया ना मिलती वो नेकिया एक लड़के जिगर बेटे के पढ़ने से सारे दिल के साथ जो इंसाने सवाब पेशा करेगा दूसरा उसकी माँ के लिए नहीं कर सकता। जो बेटा खुद अपनी माँ के लिए करेगा दूसरा कोई उसकी माँ के लिए नहीं कर सकता। इसलिए मेरे आका ने इरशाद फरमाया कुरान पढ़ा करो। कब्रस्तान में कब्र खोदते हुए बगल की एक कब्र से सख्ता हट गया। लोगों ने क्या देखा कि मुर्दे का कफन भी मैला नहीं हुआ। कब्र में गुलाब के पौधे उगे हुए हैं, खुशबुओं से मुअत्तर है कब्र। जैसे तैसे मिट्टी बराबर की गई, पता लगाया गया कि ये किसकी कब्र है। उस बेवा औरत तक पहुंचे जिसके शौहर की कब्र थी। उससे पूछा कि तेरे शौहर का कौन सा नेक अमल था जिसके बुनियाद पर आज तख्ते तो सड़ गए, लकड़ियां तो गल गई, लेकिन कफन भी मैला नहीं हुआ, कफन पुराना नहीं हुआ, कौन सा नेक अमल था तेरे शौहर का। तो उस खातून ने कहा था कि मेरे शौहर का कोई ऐसा नेक अमल नहीं जिसे मैं बयान करूं। अंगूठा टेप था, पढ़ा लिखा भी नहीं था, लेकिन रोजाना कुरान खोल करके बैठता था और उसके सत्र पे उंगली रखता था। पढ़ा लिखा नहीं था लेकिन उंगली रख करके धाड़े मार मार करके रोता था, मेरे मालिक मैं इतना बदनसीब हूँ तेरे कलाम का इल्म न ले सका, मैं इतना बदबख्त हूँ इतना बदनसीब हूँ कि मैं नहीं जानता कि इसमें क्या लिखा है, लेकिन मेरे महबूब जो भी लिखा है वो सच लिखा है। दूसरे सत्र पे उंगली डालता कहता ये भी सच लिखा है, ये भी सच लिखा है। लोग समझ गए ये कुरान से मोहब्बत की बुनियाद पर उसके कब्र को कपड़े दूर कर दिया गया है, उसके कब्र में रहमतों और बार की बारिशें हो रही है, इसलिए रातों को उठ करके कुरान की तिलावत किया करो। आज अपने वकार को, आज अपने जो है तीरथ किरदार को हमने मजरूह करके रख दिया। आज हम अपने बच्चों को मोहम्मद अरबी का दीवाना न बना पाए। अपने बच्चों को काश की रात की तारीकी में जब इन्हें बिस्तर पे ले जाते सुनाने के लिए तो कलेजे से चिमटा करके माँ अपने आका की सीरत सुनाया करती थी कि मेरे बेटे तुम्हारे नबी की सीरत ये है, जब वो बचपन में थे तो ये अदाएं उनकी किताबों में आई है, जब वो जवान हुए तो इस तरीके पर उनकी जिंदगी गुजरे, इस तरीके पर मेरे आका ने इबादतें की। काश की दुनिया की कहानियां सुनाने से बेहतर था, दुनिया की कहानियां सुनाने से ज्यादा अच्छा था कि अपने नबी की कहानी सुनाती और बच्चों को मुस्तफा जाने रहमत का दीवाना बनाती। तो उसी बद्र की कहानी जमीन से दोहराई जाती कि बद्र में छोटे छोटे नन्हे बच्चों ने माज और मऊ से पता पूछा था कि अबू जहल का पता बता दो। सुना है मेरे आका को गालियां देता है, सुना है अबू जहल मेरे आका से बुरा भला कहता है। छोटे छोटे बच्चों ने पता पूछा था कि बता दो अबू जहल कौन है। इशारा किया गया था कि वो देखो अबू जहल खड़ा है, तो नन्हे बच्चे तलवार छोटी छोटी तलवार लेकर के टूट पड़े थे और जब तक कुफ्र के सरदार को जहन्नम नसीब नहीं कर दिया बच्चों ने कम नहीं लिया था। उन छोटे छोटे बच्चों ने जहन्नम रसीद कर दिया और कहा मेरे मुस्तफा को जो गालियां दे दे मेरे मुस्तफा से कदर करे, जो उसे गद्दारी करे उसे जमीन से सांसें लेने का जो है हक नहीं है, उसे जमीन पे चलने का हक नहीं है। इसलिए अपने बच्चों को दीवाना बनाओ मोहम्मद अरबी का, ताकि कल को कोई नदी की शान लेकर गुस्सा आना तुम्हें देना है तो ये रात लगा करके बुद्धि से उसकी जमानत खींचने के लिए तैयार हो जाए और ये दीन के सिपाही बन करके उभरे। 40-50 साल के बाद ये बस्ती खाली हो जाएगी, हम और आप ना रहेंगे। ये छोटी छोटी नस्लें, ये छोटा पौधा जो हम लगा के जा रहे हैं यही सब बस्तियों में होंगे। अगर आज हमने इनको अंगूठा टेप बना दिया, नबी की सीरत से जाहिल कर दिया, तो बताओ मुसलमानों फिर 50 साल के बाद इस बस्ती में नबी का नाम लेवा कौन होगा, फिर नबी की सीरत का दम भरने वाला कौन होगा, मोहब्बत का दम भरने वाला कौन होगा। इसलिए अपने बच्चों को नबी का दीवाना बनाओ और दिल का सौदा करो मुस्तफा जाने रहमत से, इस सौदे में कभी खसारा नहीं होता। दुनिया में अगर किसी को दिल दिया है तो वो ऐसा बेवफा है कि जवानी ढलने के बाद फिर उसके चेहरे पर थूकने को भी जी नहीं करता। अगर किसी लड़की को, किसी बच्चलन को अगर दिल दिया है तो मैं कहना चाहूंगा बहुत खसारे का सौदा है।
आज इंसानी मोहब्बत में आकर के औलादें अपने माँ बाप का गिरीबान नाप देती है और कहती है कि मैं जवान हूँ। बेटी कहती है कि कानूनी हक है मुझे, हम जवान हैं, हम अपनी मर्जी का जो है अपना शौहर चुन सकते हैं, अपना हस्बैंड ढूंढ सकते हैं। और लड़का जवान है, वो कहता है बाप से आंखें मिला करके मैं जवान हो गया हूँ, अब मुझे हक है मैं अपनी मनपसंद बीवी ढूंढ करके लाऊं। नौजवानों, नौजवान बच्चों और बच्चियों, कान खोल करके सुन लो, तुमसे कोई बूढ़ा बाप और बूढ़ी माँ आज के बाद हाथ फैला करके मदद की भीख न मांगेगी। तुम अपनी मर्जी से शादी करो, अपनी मर्जी से चुनो। लेकिन मेरा एक सवाल है इस स्टेज से, मिंबरे रसूल से, कि नौजवान बच्चों और बच्चियों, जरा उसके जिगर की खून के चुसाए हुए बशकले दूध, उस एक कतरे दूध का हक अदा कर दो, उसके बाद अपनी मनमानी जैसे चाहे करना, उस बाप के दिए हुए लुकमे का हक अदा कर दो, फिर तुम अपनी मर्जी से जहाँ चाह, जहाँ चाहना बीवी चुनना, जहाँ चाहना शौहर चुनना। बूढ़े माँ बाप तुम्हें कुछ न कहने आएंगे, लेकिन अगर तुम ऐसा नहीं कर सकते हो तो लिपट जाओ उनके कदमों से, तुम्हारी जन्नत उनके कदमों में छुपा के रखी गई है, तुम्हारी जन्नत उनके कदमों में रखी गई है। और इन बूढ़े माँ बाप को कभी हकारत की निगाहों से न देखना। इन मदरसों में जब बच्चे आते हैं तो इन्हें माँ बाप की मोहब्बत का भी सबक पढ़ाया जाता है। जो हाफिज़े कुरान हो, आलिमे दीन हो, माँ बाप का बेवफा नहीं हो सकता, वो कभी बेवफाई नहीं कर सकता, माँ बाप का वफादार रहेगा। निर्मुस्तफा करीब ने इरशाद फरमाया, जहन्नमी है वो शख्स जो इस हाल में दुनिया से रुखसत हुआ कि उसके माँ बाप उससे नाखुश थे, उससे नाराज थे। वो जहन्नमी है जिसके माँ बाप उससे नाराज थे और वो दुनिया से रुखसत हो गया, राजी न कर सका। मुसलमानों, अगर जन्नत चाहते हो तो अपने बूढ़े माँ बाप के रूठे हुए होठों पर जरा सी मुस्कुराहट ला करके देखो, उनके मनपसंद चीजों को ला करके देखो, उनको खुश कर दिया तो रहमत परवरदिगार भी खुश हो जाएगी, रब तबारक व तआला और उसका हबीब भी तुमसे खुश हो जाएगा। और अगर वो रूठ गए तो खुदा की रहमत तुमसे रूठ जाएगी, फिर तुम करोड़पति अरबपति होने के बाद भी दलीलों को हार करके रख दिए जाओगे। हजरत बायजीद बुस्तानी ने अपनी वालदा से अर्ज किया था, माँ मेरे ऊपर दो हक है, एक तो तेरा हक है, एक परवरदिगार का हक है, माँ तू अपने हक को माफ कर दे ताकि मैं जंगलों में निकल जाऊं, परवरदिगार के हुकूक की अदायगी करूं। माँ इतनी शफीक होती है, माँ ने कहा बेटा बायजीद, जब मैंने अपना हक माफ कर दिया, हजरत बायजीद बुस्तामी निकल गए घर से, जंगलों बियाबान में इबादत और रियाजात करते रहे, 12 साल का अरसा गुजर गया, 12 साल का अरसा गुजर गया, 12 साल के अरसे में एक दिन वापसी हुई, बुस्तान से गुजर रहे थे, सोचा लाओ माँ से मुलाकात करते चले। कड़ाके की ठंड थी, दरवाजे पर आकर खड़े हुए, रात काफी गहरी थी, सोचा अगर कुंडी खटखटाऊंगा तो माँ की नींद में खलल पड़ जाएगा, इसलिए खड़े रहे कड़ाके की ठंड में बाहर, कि बुढ़ापे में बहुत मुश्किल से नींद आती है, अगर जगा दिया तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, इसलिए खड़े रहे। जब तहज्जुद का वक्त हुआ, कुछ देर के बाद नालियों से पानी बहना शुरू हुआ तो समझ गए कि माँ तहज्जुद के लिए उठी है। माँ ने तहज्जुद पढ़े, बायजीद अभी खड़े ही हैं, और तहज्जुद पढ़ने के बाद माँ ने घर में हाथ उठा दिए और कहा मेरे मालिक, मेरा बेटा बायजीद तेरी तलाश में निकला हुआ है, मेरा बेटा बायजीद तेरी तलाश में निकला हुआ, मेरा बेटा जहाँ कहीं भी है मौला उसे तू खुश रखना, मेरा बेटा जहाँ कहीं भी है मौला उसे खुश रखना, मेरे बेटे बायजीद को जन्नत में आला मकाम अता करना। कुंडी खटखटाई, उसके बाद जाकर के कदमों से बायजीद बुस्तानी लिपट गए और रो रो करके गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा करके कहने लगे, मेरे बाबू जिसे मैं जंगलों में ढूंढता रहा वो तो बायजीद के घर के पास है, वो तो बायजीद के घर में मौजूद है, बायजीद के घर के
माँ बाप अपनी औलाद से कभी बेवफाई नहीं कर सकते। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे इशारा। मुस्तफा करीम ने भी बहुत करीब से इस दर्द को महसूस किया। टाइम ज्यादा हो, बहुत करीब से इस दर्द को मेरे आका ने भी महसूस किया। सरकार के वालिद का इंतकाल तो पैदाइश से पहले हो गया, बजाहिर अपने वालिद का दीदार मुस्तफा न कर सके। और जब 6 साल की उम्र नबी की हुई, अभी नन्हे से है, 6 साल की उम्र है, ननिहाल वालदा के साथ घूमने के लिए गए थे। वापसी पे मकामे अगवा में हजरत आमिना की तबीयत ज्यादा नासाज हुई, बुखार शिद्दत अख्तियार किया। हजरत आमिना बैठ गई उसी सहरा में, अपने लाल को करीब किया। मुस्तफा जाने रहमत, छोटी सी उम्र है, सरकार अपने माँ के कलेजे से लिपट गए। माँ रोने लगी और कहा, मेरे लखते जिगर, ये मर्द लगता है मेरा आखिरी मर्द साबित होगा और मैं मदीना ना पहुंच सकूंगी और करीब है कि मेरा इंतकाल हो जाए, इसलिए मेरे बेटे मेरे बाद तुम रोना नहीं, मेरे बाद तुम फिक्र ना करना, क्योंकि मुझे फख्र है मैंने एक ऐसा पाकीज़ा बेटा छोड़ा है जो मेरे नाम को कभी मिटने ना देगा, मेरे नाम को कभी फना ना होने देगा। मैं तो दुनिया छोड़ के चली जाऊंगी, लेकिन मैंने ऐसा साफ सुथरा बेटा छोड़ा है जो मेरे नाम को हमेशा बाकी रखेगा। और होता भी यही है, अगर औलादें अच्छी हो तो माँ बाप का नाम सदियों तक चलता रहता है, और अगर औलादें बिगड़ जाए तो माँ बाप पर लानतें भेजी जाती है कि किसका लड़का है ये शराब के अड्डे पर शराब पी करके धुत पड़ा हुआ है। सरकार की वालदा अपने लाडले बेटे को कलेजे से चिमटा करके रो रही है। थोड़ी देर के बाद सिसकियां बंद हो गई, हजरत आमिना का हाथ ढीला हो गया। सरकार ने जब मुड़ के देखा तो हजरत आमिना की रूह कब से उसरी से परवाह कर चुकी थी। मकाबे अबुआ में नबी की वालदा इंतकाल कर गई 6 साल की उम्र में। आज मदीना में होते तो लोगों का हुजूम जनाजे में होता, लेकिन आज एक ऐसे सहरा में है, वो भी 7 नन्ना का बच्चा है, क्या कर सकता। जब रूह निकल गई, लिपट लिपट करके मेरे आका अपने माँ को जस्दे नूर से इस तरह रोए कि फरिश्तों में कोहराम बपा, जमीन के जर्रात के भी आंसू निकल आए होंगे। एक बच्चा नन्हा सा लिपट लिपट करके अपनी माँ से रो रहा, माँ का इंतकाल हो गया, मकामे अबुआ। चीख चीख करके मेरे पैगंबर रोए कि बाप को दुनिया में थे नहीं, पैदाइश से पहले रुखसत हो गए थे। एक माह का सहारा था, उसकी उंगलियों को पकड़कर चलने का सलीका मिलता, लेकिन आज बाप ही दादे मुफारकत दे गई, माँ की भी रुखसती हो गई। लिपट लिपट करके सरकार अपनी माँ के जस्ते नूर से रोए, फिर नन्हे हाथों से रेत हटाया और माँ के जनाजे को रख करके रेत को बराबर कर दिया। मेरे आका आए, वक्त ने साथ न दिया, अब्दुल मुत्तलिब का जनाजा भी कुछ ही दिनों के बाद उठ गया। तारीख निगाह कहते हैं, एक बच्चा मक्का के दर दीवार से लिपट लिपट करके रो रहा था, वो मेरे सरकार से लिपट लिपट कर एक एक पाए से रो रहे थे कि हाथ दादा ने सबक का हाथ रखा था, वो भी रुखसत हो गए। आज कोई चारों तरफ से बजाहिर सहारा देने के लिए मौजूद नहीं है। मेरे आका बहुत रोए, लेकिन वक्त गुजरता गया। एक दिन ऐसा आया कि सरकार नमाजे ऐसा पढ़ाने के लिए अपने हुजरे से बाहर निकले तो मस्जिद में 10,000 से जायद सहाबा की तादाद मौजूद थी और सब इस्तकबाल के लिए खड़े हो गए। 10,000 सहाबा, 10,000 की तादाद माने रखती है, दूर दराज तक फैले हुए थे सहाबा। सरकार जैसे ही हुजरे से निकले, हुजरा क्योंकि मस्जिद नबवी से इतना मुत्तसिल था कि सरकार कभी एतकाफ में होते और हजरते उम्मुल मोमिन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा कमरे में होती और सरकार को अगर सर में तेल या कंघी करवाना होती तो सर झुका देते तो हुजरे में होता, उठा लेते तो मस्जिद में होते, झुकाते तो हुजरे में हो जाता सर, और हजरते उम्मुल मोमिन कमरे में बैठ करके तेल और कंघी कर दिया करती थी।
इतना करीब था हुजरा, पर्दा लगा हुआ था हुजरे से। मेरे सरकार पर्दा हटा करके जैसे ही आए, दसियों हजार से जायद सहाबा इस्तकबाल में खड़े हो गए। अब यहां से जो बात दे रहा हूं बहुत गौर से, इस कान से नहीं बल्कि दिल के कान से सुनना मुसलमानों। मेरे आका ने देखा सहाबा को खड़े हुए, मिंबर पर चढ़े, आंखें बरस रही है पैगंबर की। मेरे आका चिसक चिसक कर रोने लगे, आंसू थमने का नाम नहीं ले रहा। मिंबर पर खड़े होकर के मेरे आका रो रहे हैं, वो भरवाई हुई आवाज में मेरे पैगंबर ने इरशाद फरमाया, काश मेरे माँ बाप आज जिंदा होते, काश आज मेरे माँ बाप जिंदा होते। दुखों भरा दौर देखा था, ये कामयाबी का दौर भी देख लेते हैं। जब एक बेटा कामयाबियों के दहलीज पर कदम रखता है तो उसकी हसरतें होती है कि मेरे बूढ़े माँ बाप भी अपनी निगाहों से देख ले। ये जो बच्चे हाफिज़े कुरान बने हैं, इनके भी दिलों में तमन्नाएं जागती होगी कि मेरे माँ बाप आज इस अमाने में मुझे स्टेज पे देख ले तो उसका कलेजा हरा हो जाए, कि आज मेरा बेटा कामयाबी की दहलीज पे कदम रख दिया, मेरा बेटा कामयाब हो गया। बचपन में जिसे डांटता था फटकारता था, वो बेटा आज कुरान के बिस्मिल्लाह के जेब से लेकर के अल्लाह की तीन तक तीस पारे को अपने कलेजे की तख्ती पर नोट कर चुका है। तो कोई भी कामयाबी मिले तो औलादों की ख्वाहिश होती है कि काश मेरे बूढ़े माँ बाप भी अपनी निगाहों से देख लेते। जब बेटा दूल्हा बनता है और अगर बूढ़ी माँ रुखसत हो गई हो दुनिया से, तो दूल्हा बनने के बाद चेहरा सर पे रखने के बाद भी आंखें छलकती है। उस खुशी के मकाम पे भी दूल्हा फफक फफक के रोता है कि आज मेरी बूढ़ी माँ खड़ी होती और आज चलो तले हाथ उठा करके ये दुआ करती, मेरे मालिक इन बुढ़ापे की निगाहों को ये देखना मैसर हुआ, मेरा लाल आज दूल्हे के जोड़े में मजबूत है, मेरे मालिक आज मेरे लगते जिगर को किसी की नजर न लगे। ये ख्वाहिश होती है, मेरे आका रो रहे हैं, काश मेरे माँ बाप आज जिंदा होते। और आका ने आगे इरशाद फरमाया कि मैं नमाज ऐसा पढ़ा रहा होता, उसमें सूरह फातिहा की तिलावत कर रहा होता, इतने में मेरी माँ को मेरे साथ कोई काम याद आ जाता और वो हुजरे का पर्दा हटा करके वहीं से पुकारती, बेटा मोहम्मद, वहीं से पर्दा हटा करके पुकारती, बेटा मोहम्मद, कसम खुदा सहाबा, मैं सूरह फातिहा की तिलावत को रोक करके माँ की पुकार पर हाजिर हो जाता, माँ की पुकार पर रोक करके हाजिर हो जाता। वो कीमती चीज है बाप की जान, कि पैगंबर ने भी मेरा वक्त महफूज करने के लिए कहा कि अगर माँ जो है पुकार लगा दे तो महफूज करके तिलावत को माँ की पुकार पर न रोक कहा जाए, क्योंकि उसका जो है चीजें से ज्यादा ताकत दिल के कलेजे में नहीं टकरा चूरा हो जाए, नहीं तो रब की नस्बतें टूट जाए। मेरे आकर इशारा फरमाया, जवानों अपने माँ बाप की कदर करो, उनके कदमों से लिपटते रहो, कभी जो है उनसे उनको रुख जो है नाराज न करना। एक दिन सरकार तशरीफ फरमाए, सहाबा का मजमा लगा हुआ, सरकार गुफ्तगु फरमा रहे, सहाबा समाप्त कर रहे, इतने में एक बूढ़ी खातून करीब होती दिखाई दी। जब करीब हुई सरकार उठ कर खड़े हो गए, दोशे मुबारक पर चादर नूर पड़ा, वो उठा करके सरकार ने चादर जमीन से बिछाई और जब बूढ़ी खातून आ गई तो उनको चादर पे बिठा दिया। जब बूढ़ी खातून आ गई तो चादर पे बिठा दिया और सरकार भी बैठ करके सामने बहुत देर तक के बातें करते रहे। और उसके बाद जब वो चली गई तो सहाबा ने पूछा, अर्द की या रसूल अल्लाह, ये बूढ़ी खातून कौन थी? आका आपके लिए पूरी दुनिया खड़ी होती है, सरकार आज आप उनके लिए खड़े हो गए और अपनी चादर भी बिछा दी, उस पर बिठा दिया, सरकार ये बूढ़ी खातून कौन है? मेरे आका ने इरशाद फरमाया, सहाबा ये बूढ़ी खातून मेरी दूध पिलाई रजाई माँ हजरत हलीमा सादिया, दूध पिलाई माँ हजरत हलीमा सादिया। साहबा माँ की कदर करो, माँ की इज्जत तौजीह करो, ये दूध पिलाई माँ हजरत हलीमा सादिया, दूध पिलाई माँ का इस्तकबाल खड़े होकर के सारी कायनात का ताजदार कर रहा है।
फिर हाकिम की माँ की इज्जत वकील का आलम क्या होगा, उनके इज्जत सर का आलम क्या होगा। इसलिए अगर दिल का सौदा करोगे मुस्तफा जाने रहमत से तो तुम्हारी जिंदगी संवर जाएगी। वो चश्मा है कभी सूखता नहीं, अगर उससे तुम्हें तैराकी मिल गई तो याद रखो यहाँ भी कामयाबी मिलेगी वहां भी कामयाबी मिलेगी। इसलिए कभी दुनिया से दिल का सौदा न करना, कभी दुनिया ने किसी के साथ वफा नहीं किया। सरकार गुजर रहे चूल्हे की ढेर पर बकरी का बच्चा मरा हुआ पड़ा था, मेरे आका ने सहाबा से पूछा, सहाबा ये क्या है? अर्ज की सरकार ये बकरी का बच्चा है, मर गया है। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, सहाबा क्या ये जब जिंदा था अगर लौटने में ताखीर करता तो उसके घर वाले क्या इसको न तलाश करते, गली कूचों में इसको न ढूंढते, ये भूखा होता तो इसके खाने पीने की फिक्र न करते? अर्ज की या रसूल अल्लाह जरूर करते। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, ये मर गया है, इसकी रूह निकल गई है तो इसे कूड़े की ढेर पर डाल दिया, अब इससे कोई गर्ज नहीं, इसके आने का किसी को इंतजार न रहा, इसके खाने पीने का किसी को इंतजार न रहा। सहाबा सुन लो कान खोल करके, ये दुनिया रब के नजदीक इस बकरी के मरे हुए बच्चे से भी ज्यादा जलील है, इस बकरी के मरे हुए बच्चे से भी ज्यादा जलील है। अगर दुनिया की हकीकत मौला के नजदीक मक्खन के फर के बराबर भी होती तो मौला किसी काफिर को इस दुनिया में एक कतरा पानी भी पीने के लिए न देता, सबके सब प्यासे मर जाते हैं। लेकिन ये दुनिया उसके नजदीक मच्छर के पर के बराबर भी औकात नहीं रखती है। इसलिए दुनिया दुनिया सिजन लिलमोमिन, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है, वल जन्नत लिल काफिर, और दुनिया काफिरों के लिए जन्नत है। इसलिए उनको आराम मिला है दुनिया में, तुमको तकलीफें मिलेंगी क्योंकि जेल में तकलीफें होती है, आराम नहीं मिलता। इसलिए लेकिन उनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं रखा गया है, मोमिनों तुम्हारे लिए जन्नत की नेमतें तैयार करके रखी गई है, तुम्हारे लिए जन्नत का स्टार है, तुम्हारे लिए जन्नत मुंतजिर है, इसलिए तुम्हारे लिए आखिरत की मंजिलें तैयार करके रखी गई है। तुम्हें रब का दीदार नसीब होने वाला है, उसके हबीब का दीदार कब्र में उनकी ज़ियारत नसीब होने वाली है। इसलिए सौदा कर लो आमिना के लाल से, ताकि जब कब्र में तुम्हें जाना हो तो शर्मिंदगी न उठाना पड़े, बल्कि तुम फख्र से ये कहते हुए नजर आओ शायर के जवानी कि मेरे कब्र की रात क्या रात होगी, मेरे कब्र की रात क्या रात होगी, वही उस पहेली मुलाकात होगी, वही उस पहेली मुलाकात होगी। और लकी रहने आते हैं आने को उनको, वही आता होंगे वही बात होगी, वही आता होंगे वही बात होगी। मैं तो मजहूल करीम ने इशारत फरमाया, वल असर महबूब तेरे जमाने की कसम, इन्नल इंसाना लफी खुसर, बेशक इंसान खसारे में है, इंसान घाटे का सौदा कर रहा है, लेकिन इंसान खसारा मानने के लिए तैयार नहीं है। क्यों? कहता आज हम कैसे खसारे में, हमने तो हवाओं के दोष पे उड़ना सीख लिया है, हमने तो दरिया के तह में उतरना सीख लिया, हमने तो सूरज की शुआओं को कैद करना सीख लिया, हम तो चार सुखी कमंदे डालने लगे हैं, हम आज खसारे में कैसे हैं? हजरत इमाम राजी फरमाते हैं, खसारा ये इंसान का नहीं इंसानियत का है।
और अगर तू हवा के दोष पे उड़ता है तो कौन सा कमाल कर दिया, हवा के दोष पे तो मक्खी और मच्छर भी उड़ा करते हैं। अगर तू पानी के तह में उतर गया तो कौन सा बड़ा कमाल कर दिया, पानी में तो मछलियां भी पैदा करती हैं। इसलिए तूने कोई उरूज नहीं हासिल किया। ये खसारा जो कुरान ने बयान किया है ये इंसान का नहीं इंसानियत का है कि इंसान तो जमीन पे चल रहा है लेकिन इसकी इंसानियत का जनाजा निकल चुका है, इसकी इंसानियत लुट गई है। दूर दूर तक इंसानियत दिखाई नहीं पड़ती। क्या भाई भाई के लिए गोलियां नहीं भरता? क्या एक्सीडेंट में मारे जाने वालों के स्पर्श और खड़िया नहीं उठाई जाती? क्या उसके जेब को नहीं खंगाला जाता? जख्मों को चूर सड़क के किनारे एक्सीडेंट हुआ आदमी तड़प रहा है लेकिन जेब को खंगाल करके आदमी निकल जाता है लेकिन उसे मुड़ करके देखता भी नहीं। घर की आग बुझी तो कुछ सामान बचा था जलने से, तो वो भी उनके हाथ लगा जो आग बुझाने आए थे। आज तो इंसानियत लुट गई, इंसानियत बर्बाद हो गई। आज दूर दूर तक हमारी इंसानियत नजर नहीं आती है। रब फरमाता है अगर इंसानियत देखना है तो महबूब तेरे दौर में आए, और कामयाब इंसान अगर देखना है तो सिद्दीक उमर को देख ले, उस्माने ज़ुन्नूरैन मौला अली को देख ले। आज इंसानियत लुट गई है, इंसान खसारे का सौदा कर रहा है, लेकिन खसारे से बचेगा वही इल्ला लजीना आमनु, जो दिल का सौदा कर लेगा मुस्तफा जाने रहमत से, जो दिल दे देगा आमिरा के लाल को। क्योंकि ईमान अल ईमान हुय तस्दीक बिमा जा बिही नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, ईमान वही है कि उन बातों की तस्दीक करना जिसे मुस्तफा लेकर आए। तो दिल का सौदा अगर मुस्तफा जाने रहमत से कर लिया तो खसारे से बच जाओगे, नहीं तो ये दामन छूटा तो तुम्हें खसारे से कोई दुनिया की ताकत बचा नहीं सकती है। इसलिए खसारे से अपने आप को अगर महफूज रखना है, जिल्लत और रुसवाई से अपने आप को अगर दूर रखना है, और फिर से तुम्हें इसी हिंदुस्तान के कलेजे पर अपने परचम को फहराना है तो तुम्हें फिर मुड़ करके मोहम्मद अरबी के दामन से वाबस्तगी हासिल करनी होगी। कल को तुम्हारे अखलाक से वाबस्ता थे, इसी हिंदुस्तान के कलेजे पर तुम्हारे झंडों के फुरेरे उड़ रहे थे और तुमने हिंदुस्तान को सोने की चिड़िया बनने का ख्वाब मुकम्मल किया था, लेकिन लूट करके बर्बाद करके रख दिया जब से अय्याशों ने आकर के दरबार से संभाला। नहीं तो इसी हिंदुस्तान की जमीन पर तुम्हारे अदल इंसाफ का लोहा तस्लीम किया जाता था। कभी सुल्तान महमूद गजनवी के दरबार में एक औरत ने शिकायत की थी कि सरकार मुझे इंसाफ चाहिए, इंसाफ चाहिए। कहा क्या हो गया, कौन सा इंसाफ? कहा मैं देवा औरत हूं, मेरे घर में जवा बेटी है, घर में और कोई नहीं है, आपका भतीजा मेरे घर में घुस जाता है, रात की तारीकी में आपका भतीजा मेरे घर में दाखिल हो जाता है, सरकार इंसाफ चाहिए। मैं देवा औरत हूं, घर में तनहा हूं, घर में जवा बेटी है। बादशाह ने कहा आपसी जब आएगा तो हमको बता देना और मैं इंसाफ कायम करूंगा। खैर मौके की ताक में लगी रही, जब आया जैसे ही बादशाह को खबर कर दी, तलवार हमायल की बादशाह ने, चल दिया पीछे पीछे, औरत आगे आगे। बादशाह ने कहा घर में पहुंचकर तो चराग को बुझा दे, चराग को गुल कर दे। खातून ने घर में दाखिल होते ही चराग को बुझा दिया। बादशाह दाखिल हुआ, मौके पर उसे पा करके जवान को कत्ल कर दिया। लाश तड़पी, खून का आखिरी कतरा निचड़ा और उसके बाद ठंडी हो गई। फिर बादशाह ने कहा चराग को रोशन कर। जब चराग को रोशन किया गया तो बादशाह ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ऐ खातून एक गिलास पानी दे दे। पानी लेकर के आई, पानी पिया, चलने लगा, लेकिन खातून ने उसके कदमों से लिपट करके कहा सरकार ये कुछ बातें हैं रात की जो समझ में नहीं आई। बादशाह ने कहा ये रात की बातें हैं, रात रहने दे, इसे ऐसा न किया जाए तो बेहतर है। कहा नहीं सरकार, जब तक आप बताएंगे मैं नहीं, मैं कदमों को छोड़ूंगी नहीं। पहले तो ये बताइए कि आपने चराग को बुझवाया क्यों, और फिर जब चराग को रोशन किया तो अल्हम्दुलिल्लाह क्यों पढ़ा, और उसके बाद एक गिलास पानी क्यों तलब किया? तो सुनो मुसलमानों, इसी हिंदुस्तान के कलेजे पर तुम्हारे ही आबा अजदाद ने तारीखें रकम की है। बादशाह ने कहा जब तू जिद करती है तो सुन ले, जिस दिन से तूने कहा था कि आपका भतीजा मेरे घर में आता है,
तो मैंने ठान लिया था कि इंसाफ करूंगा, लेकिन भतीजे का कत्ल कोई मामूली काम नहीं है। जब उसके गर्दन से छुरियां चलेगी, लाश तड़पेगी, तो भाई का चेहरा निगाहों के सामने होगा, फिर हाथ कांप जाएंगे इंसाफ करने में। इसलिए मैंने कहा कि चराग को गुल कर दे, ताकि अंधेरे में इंसाफ कायम कर सकूं और रब को राजी कर सकूं। लेकिन जब चराग को रोशन किया तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इसलिए पढ़ा क्योंकि ये मेरा भतीजा नहीं था, कोई और था जो मेरे नाम पे जीता था। मेरा भतीजा नहीं था क्योंकि जिस दिन से तू बता के आई थी कि आपका भतीजा मेरे घर में दाखिल होता है, मैं रब की बारगाह में रो रो कर दुआ कर रहा था, मेरे मालिक आखिर मेरा खून इतना गंदा कैसे हो गया कि मेरे नस्ल के बच्चे ऐसी ऐसी हरकतों पर उतारू हो गए, मेरा खून इतना गंदा कैसे हो गया कि मेरे घर के बच्चे भी, मेरे नस्ल के बच्चे भी लोगों के घरों में छलांगे लगाने लगे, गली कूचों में बेहयाइयां करने लगे। लेकिन जब देखा मेरा भतीजा नहीं है तो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा और खुदा का शुक्र अदा किया कि अभी खून की सुर्खी बाकी है, अभी खून की सुर्खियां बाकी है, अभी खून गंदा नहीं हुआ है। क्योंकि औलादे अगर हराम कारियां करें तो माँ बाप को अपनी जिंदगी के लम्हात पर गौर करना जरूरी होगा और खाए हुए लुकमे पर गौर करना जरूरी होगा। अगर हराम लुकमे कल के नीचे उतरे हैं तो कभी औलादों से वफा की उम्मीद ना रखना, कभी औलादों से वफा की उम्मीद ना रखना। अगर उनसे वफा चाहते हो तो तुम्हें हलाल रोजी उन्हें कमा करके खिलानी होगी। तुम ऐसे ही मार करके दूसरे के रुपयों को ला करके घर में ऐसे सर्द की कुर्सियां लगा करके तुम खुश नहीं रह सकते, तुम्हें उसको भुगतना होगा। और एक खातून सुन ले, मैंने एक गिलास पानी जो मंगाया उसकी ये वजह है कि जिस दिन से तुमने कहा था कि आपका भतीजा मेरे घर में आता, उस दिन से मैंने ठान लिया था कि जब तक इंसाफ न कायम कर दूंगा उस वक्त तक एक कतरा पानी भी हल्क के नीचे न जाएगा, एक लुकमा खाने का भी न जाएगा। आप जबकि मैंने इंसाफ कायम कर दिया तो तेरे चौखट से एक गिलास पानी तो बनता था, इसलिए मैंने पानी पिया। तो वो तारीख है तुम्हारी, किसी हिंदुस्तान के दरबार में तुम्हारे इंसाफ पर रुख किया जाता था, लेकिन आज हमारी तस्वीर धुंधली हो गई, हम बर्बाद कर दिए गए। गोदरों गुजरात के कान से करना था और जो है कान के कान की चिपकी जो है हमारे फूलों से जमीनों को लालाजार कर दिया गया, छोटे छोटे बच्चों को माओ के सामने जो है नेजों पर उछाल करके और माओ के शिकम को चाट करके बच्चों को जबर कर दिया गया, और भाई और बाप के सामने ला करके उनकी बहु बेटियों का जो है खुले आम बलात्कार किया गया, उनकी इज्जतों का जो है तार तार किया गया, इज्जतों का दामन तार तार किया गया। लुट गए हम, बर्बाद हो गए, हमारा कुछ ना रहा इस दुनिया में, आज हम सिर्फ गिनती के रह गए। आज हमें दीन से इतनी मोहब्बत है कि हर साल हमें ईद और बकरीद का तरीका इमाम साहब से सीखना पड़ता, इतनी अकीदत है कि दो रकात नमाज का तरीका 50 साल होने के बावजूद भी हम जान न सके। और तकबीर कौन सी जायद है, छोड़ी जाएगी कि बांधी जाएगी, उसमें हम सारे लोग कंफ्यूजन में रहते हैं और अक्सर लोग एक्टिंग करते हुए साल की जो है दो रकात नमाज गंवा देते हैं। आज हमने बर्बाद करके रख दिया, आज हम दीन से करीब नहीं होना चाहते, हम चंद मिनट उलमा के पास बैठ करके दीन के मसाइल नहीं सीखना चाहते, हम इनसे अगर करीब होते तो रहमतें हमसे करीब हो जाती। रातों को रोया करो हजरते इमाम राजी अली रहमा फरमाते हैं कि जहां पानी गिरता है वहां हरियाली उगती है, जहां पानी गिरता है वहां हरियाली उगती है, और जहां आंसू गिरते हैं वहां रब की रहमतें उतरती है। इसलिए मुसलमानों रोया करो, हमारी आंखें पथरा गई है हमारे जुर्मों पर, आज ये सहती नहीं है। हम अपने मौला की बारगाह में ये दुआ करें हर नमाज में कि मेरे मालिक रोने वाली आंखें अदा कर दे ताकि ये बहे और मेरे दिल की सियाही धुल जाए, मेरा दिल पाको साफ हो जाए। इन पेशानियों में मेरे मालिक सजदे की तरह पता कर दे, इन पेशानियों को मेरे मौला लज्जत सजदा से आसना कर दे। मैं तो नहीं जानता इबादत क्या होती है, कैसे होती है, इबादत का हक मैं तो नहीं अदा कर सकता, मेरे मौला हमने ये तेरे महबूब की अदा समझ कर अपनाई है, इसे अपनी बारगाह में कबूल कर ले। मैं तो तेरे सजदों का सलीका नहीं रखता, लेकिन तेरे महबूब की अदाओं का वसीला। आज हम और आप दीन से करीब हो और दीन से जुड़े और दिल का सौदा कर ले आमिना के लाल से, ये वो सौदा है जिसमें कभी खसारा नहीं होता,
नहीं तो इन्नल इंसान नफी खुसर, बेशक इंसान खसारे का सौदा कर रहा है। मौला करीम हम तमामी को दीन से जुड़ने, दीन से करीब होने और इस मदरसे से करीब होने और जुड़ने की तौफीक अता फरमाए। दुरूद शरीफ पढ़ लें। اللهم صل على سيدنا सफीना हबीबना मौलाना मोहम्मद المعدود والكرم وعليه بارك وسلم صلوا عليه الصلاة والسلام دائما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم। चमक तुझे पाते हैं सब पाने वाले, सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमकाते चमकाने वाले, चमकाने वाले और बरसता नहीं देख कर अब्र रहमत, देख कर अब्र रहमत कि बरसता नहीं देख कर अब्र रहमत, देख कर बरसाने वाले, बरसाने वाले बरों पर साने, बरसाने वाले बरसाने वाले, मैं मुझे मुझे साथ ले लो, मुझे साथ ले लो कि मैं मुझे जाने वाले दिलदार वल्ला, दिलदार वल्ला, दिलदार वल्ला कि दिलदार जाने वाले, जाने वाले और मन है तम मेरा कि तम चलाने वाले, चलाने वाले सलाम है आप नाते लाल महबूबे सुभानी, सलाम है आप नाते लाल महबूबे सुभानी, सलाम है फखरे मौजूदात फखरे रहो ऐसा
Thank you.